أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بیٹے جلدی سے ذرا کوئکلی ریکیپ کرتے ہیں جو ہم نے پڑھا ہے اور اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں جلدی جلدی ریکیپ کرتے ہیں ہم نے جب اپنے ڈسکشن کا آغاز کیا انکم ٹیکس کے ڈسکشن کا آغاز کیا ہم نے دیکھا واٹ آر ڈائریکٹ ٹیکسز واٹ آر انڈائریکٹ ٹیکسز ہم نے دیکھا انکم ٹیکسز ڈائریکٹ ٹیکس ہم نے دیکھا کہ سیلس ٹیکس از انڈائریکٹ ٹیکس ڈائریکٹ ٹیکس میں برڈن اینڈ پیمنٹ آف ٹیکس از آن دا سیم پرسن دیٹ از ٹیکس پیئر انڈائریکٹ ٹیکس میں برڈن اینڈ پیمنٹ آف ٹیکس آر آن ڈفرنٹ پرسن برڈن اینڈ کنزیومر پر جاتا ہے اور پیمنٹ آف ٹیکس پوری سپلائی چین میں ہر بندہ کر رہا ہوتا ہے یہ ہم سیلس ٹیکس میں ڈیٹیل میں دیکھیں گے پھر ہم آگے بڑھے اور ہم نے انکم کی ڈسکشن کا آغاز کیا اور ہم نے دیکھا ایوری ریسیٹ از ناٹ انکم ریونیو ریسیٹ از انکم انلیس اسپیسیفکلی ایگزمپٹ انڈر دی آرڈیننس کیپیٹل ریسیٹ از ناٹ انکم انلیس اسپیسیفکلی ٹیکسڈ ایز ڈیمڈ انکم اور اس کی ہم نے ایگزامپلس دیکھیں کافی ساری پھر ریسیٹ کو دو حصوں میں کلاسیفائی کیا ود ایکٹیویٹی ود آؤٹ ایکٹیویٹی ود ایکٹیویٹی کو انکم جنریٹنگ اور نان انکم جنریٹنگ ایکٹیویٹی اور ہم نے کہا کہ دا مین ڈسٹنگوشنگ کرائٹیریا بٹوین انکم جنریٹنگ ایکٹیویٹی اینڈ نان انکم جنریٹنگ ایکٹیویٹی از دیٹ آف انٹینشن انٹینشن کو کیسے پتہ لگائیں گے پھر ہم نے اس کو دیکھا کہ فریکوینسی اینڈ کوانٹٹی آف ٹرانزیکشن اس میں آپ کے پاس سیلز اینڈ پرچیز آف گڈس بھی آ سکتی ہے سروسز بھی پروویژن بھی آ سکتی ہے سیلری انکم وغیرہ ساری چیز آ سکتی ہے ود آؤٹ ایکٹیویٹی کے اندر ہم نے دیکھا انٹینشن از ناٹ ٹو جنریٹ انکم جس کی ایگزامپل ہم نے دیکھی تھی کہ سیل آف پرسنل موویبل ایسٹس ٹھیک ہے اس کی ایکسیپشن تھی کیا سیل آف پرسنل موویبل ایسٹس اسپیسیفائڈ انڈر سیکشن 38 سب سیکشن 5 اس کی ایکسیپشن تھی پھر ہم نے دیکھا ود آؤٹ ایکٹیویٹی میں ہم نے دو چیزیں دیکھی آن والنٹری بیسز اور ویئر لیگل رائٹ از اسٹیبلشڈ والنٹری بیسز پہ جو چیزیں مل رہی ہیں پاکٹ منی گفٹس وغیرہ مل رہے ہیں وہ کیپیٹل ریسیٹ ہے لیکن اس کی ایکسیپشن کیا گفٹ ریسیوڈ فرام اے نان ریلیٹو وہ ٹیکسیبل ہوگا ہم دیکھیں گے ریلیونٹ سیکشن میں دیکھیں گے اس کی ڈیٹیل اور ہم نے دیکھا وین لیگل رائٹ از اسٹیبلشڈ لیگل رائٹ جب اسٹیبلش ہو جاتا ہے تو آپ کو کچھ بھی مل رہا ہو کوئی بھی گفٹ مل رہا ہو کوئی بھی آپ کو اماؤنٹ مل رہا ہو وہ ریونیو ریسیٹ بن جاتا ہے جس میں میں نے بتایا تھا کہ اینی گفٹ ریسیوڈ انڈر اینی پبلکلی اناؤنسڈ پروموشنل اسکیم پرائز بانڈ یا کوئی گیم شو سے پیسے مل گئے آپ کو میں نے وہ ساری ایگزامپلز آپ کو دی تھی پھر ہم نے اپنا ڈسکشن اسٹارٹ کیا انکم کی ڈیفینیشن کا انکم کی ڈیفینیشن ہم نے دیکھی انکم انکلوڈز اینی اماؤنٹ چارجیبل ٹو ٹیکس جس میں سارا ریونیو ریسیٹ کیپیٹل ریسیٹ والا کانسیپٹ آ گیا اینی اماؤنٹ سبجیکٹ ٹو ڈیڈکشن اور کلیکشن آف ٹیکس ایٹ سورس تو پھر ہم نے دیکھا کہ ایک ایسی مخلوق ہوتی ہے وہ مخلوق گو کہ اصل میں انکم ہوتی نہیں ہے لیکن ڈیفینیشن نے کہہ دیا یہ انکم ہے جیسے میں نے بتایا ایکسپورٹ پروسیڈس اب ایکسپورٹ پروسیڈس انکم تو نہیں ہے اس میں سے ایکسپینسز تو لیس ہوئے نہیں ہیں لیکن میں نے پھر آپ کو پورا سینیریو بتایا بیک گراؤنڈ بتایا کہ وائی اٹ از ٹیکسیبل انڈر ایف ٹی آر ٹھیک ہے پھر ہم نے بتایا any loss of income کے اندر میں نے آپ کو ایگزامپل دی تھی ایکچوئل رینٹ فیئر مارکیٹ رینٹ وچ ایور از ہائر از ٹیکسیبل بہت شکریہ بیٹا ٹھیک ہے اور پھر آخری تھا any amount treated as income ٹھیک ہے treated as income کے اندر وہی ڈیمڈ انکم والی اماؤنٹ کی ایگزامپل میں نے آپ کو دی تھی پھر ہم آگے بڑھے تو ہم نے ٹیکس ریجیمس کا کانسیپٹ دیکھا ٹیکس ریجیمس کے کانسیپٹ میں ہم نے کیا دیکھا ہم نے دیکھا مختلف ٹیکس ریجیمس ہیں نارمل ٹیکس ریجیم منیمم ٹیکس ریجیم فائنل ٹیکس ریجیم یہ تین نام سے مشہور ہیں لیکن ایک اور مخلوق بھی بن جاتی ہے سیپریٹ بلاک آف انکم کیونکہ وہ الگ سے ریجیم نہیں ہے لیکن اس کا کانسیپٹ بھی ہم نے دیکھا منیمم ٹیکس ریجیم کو ہم نے ڈسکس نہیں کیا کیونکہ اس سے بھی آپ کنفیوز ہو جائیں گے ہم نے دو چیزوں کو ڈسکس کیا نارمل ٹیکس ریجیم اور فائنل ٹیکس ریجیم موٹا پرنسپل ہم نے یہ دیکھا کہ یہ ہیں کیا یہ انکم کو ٹیکس کرنے کے طریقے ہیں بس اور کچھ نہیں کنفیوژن کی ضرورت نہیں ہے یہ انکم کو ٹیکس کرنے کے طریقے ہیں اچھا بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں اور ہوں گے یہ سوالات آئیں گے اور آپ میں سے ہی آئیں گے کیونکہ ہر ٹائم کے بچے سیم ہوتے ہیں سوالات بھی سیم ہوتے ہیں وہ بولیں گے سر یہ ریجیم اس کا مطلب سر سیلری نارمل ٹیکس ریجیم میں آتا ہے جی اچھا سر شیئرس کا ڈسپوزل پرائیویٹ کمپنی کا نارمل ٹیکس ریجیم میں آتا ہے تو سر آپ نے تو بتایا تھا یہ کیپیٹل گین میں آتا ہے دو الگ چیزیں ایک ہے ہیڈ آف انکم اور ایک ہے انکم ٹیکس کی ریجیم دو چیزیں ایک ہے ہیڈ آف انکم اور ایک ہے انکم ٹیکس کی ریجیم ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک پرٹیکولر اماؤنٹ کسی ہیڈ آف انکم میں آ رہی ہو اور
वो नॉर्मल टैक्स रिजीम में आती हो। मिसाल के तौर पर मिसाल दे रहा हूँ मैं छोटी सी, हमारी है सर्विस इनकम, मेरी फर्म जो कमाती है, मैं जो अर्न करता हूँ वो कौन सी इनकम अर्न करता हूँ? सर्विस इनकम, वो सैलरी नहीं है। अच्छा सैलरी है क्यों नहीं है, मैं उसकी डिस्कशन में भी नहीं जाऊँगा अभी, क्योंकि वो सैलरी का हेड जब शुरू करेंगे तो हम सबसे पहले डिस्कशन ये करेंगे सैलरी कौन सी होती है, किसको बोलते सैलरी। तो मैं जो अर्न कर रहा हूँ, मेरी फर्म जो अर्न कर रही है, वो अर्न कर रही है सर्विस इनकम, ठीक है। और वो सर्विस मेरी फर्म का है क्या? बिजनेस। मेरी फर्म का क्या है? वो बिजनेस है भाई। जिस तरह को लोग ट्रेडिंग से अर्न करते हैं, मैं सर्विस प्रोवाइड करके अर्न करता हूँ। इसका मतलब कि सर आप अपनी फर्म का पी एन एल बनाते होंगे? जी बनाते हैं। कैसे बनाते होंगे? रेवेन्यू वही, लेस एक्सपेंसेस, बॉटम लाइन प्रॉफिट आता होगा, उस पर टैक्स देते होंगे आप, बिल्कुल। इसका मतलब कि मेरी जो इनकम है वो है नॉर्मल बिजनेस इनकम। वो क्या है? वो क्या है? बिजनेस इनकम। वो क्या है? बिजनेस इनकम। तो बिजनेस इनकम इज द हेड ऑफ इनकम, उसका घर है ये। उसका घर कौन सा है? बिजनेस इनकम। लेकिन वो टैक्स कैसे होती है बता? मिनिमम टैक्स रिजीम में। वो कैसे टैक्स होती है? मिनिमम टैक्स रिजीम में टैक्स होती है। वो कैसे टैक्स होती है? मिनिमम टैक्स रिजीम में। तो इसका ये मतलब एमटीआर एनटीआर तो टैक्स करने के तरीके हैं, ये क्या है? टैक्स करने के तरीके। और एक है हेड ऑफ इनकम। हेड ऑफ इनकम बेसिकली उसका घर है, जिस नाम से आप उसको पुकार रहे हो उसका घर है, यूं समझ लो। या मैं इसको आसानी के लिए समझाने के लिए, बच्चे कंफ्यूज ना हो, आगे मैं इसको मजीद भी डिस्कस करूंगा। ये ऐसा ही है कि अगर मैं कहूं कि आप लोग सीए के स्टूडेंट्स हैं तो क्या ये बात ठीक है? बिल्कुल ठीक बात है। और मैं आपसे ये कहूं कि आप टैक्स प्रैक्टिसेस के स्टूडेंट्स हैं तो क्या ये बात ठीक है? एक बात के ठीक होने से दूसरी बात गलत तो नहीं हो जाती, ठीक है? यही कॉन्सेप्ट इसका भी है कि कोई एक चीज हेड ऑफ इनकम में भी क्लासिफाई होगी और उसके टैक्स करने का एक पर्टिकुलर तरीका भी होगा। इससे कंफ्यूज नहीं होना कि सर ये बिजनेस इनकम में जाएगा या ये एनटीआर में जाएगा। नहीं भाई, बिजनेस इनकम में जाने से वे ऑफ टैक्सिंग तो फिर भी अप्लाई होगा ही ना। बिजनेस इनकम तो उसका घर है बेसिकली। तो दो हमने रिजीम्स देखी, नॉर्मल टैक्स रिजीम देखी, फाइनल टैक्स रिजीम देखी। नॉर्मल टैक्स रिजीम में हमने एक बात एक नोट की कि सारे हेड्स ऑफ इनकम की इनकम को हम सम करें, सारे हेड्स ऑफ इनकम की नॉर्मल नजर आने वाली इनकम को हम सम करें। अच्छा वो सम कैसे करें? इनकम किसको कहते हैं? रेवेन्यू माइनस एक्सपेंसेस। तो रेवेन्यू टर्नओवर रिसीट सेल्स, उसमें से एक्सपेंसेस को लेस करें सारे हेड्स की, उसको सम कर दें, ठीक है? और एग्जेम्प्ट इनकम भी सम कर दें, तो ये बन गई टोटल इनकम। टोटल इनकम में से एग्जेम्प्ट को करो अलग, क्योंकि उस पर तो टैक्स लगना नहीं है। और क्या अलग करो? डिडक्टेबल अलाउंस को भी अलग करो। तो आ गई आपके पास क्या? टैक्सेबल इनकम, ठीक हो गई बात। तो हमने कहा नॉर्मल रिजीम के अंदर नॉर्मल नजर आने वाली इनकम सम अप हो जाएंगे और उसके ऊपर एक टैक्स रेट लग जाएगा। एक्सपेंसेस अलाउ होंगे, डिडक्टेबल अलाउंसेस भी अलाउ होंगे, टैक्स क्रेडिट्स भी अलाउ होंगे, लॉसेस भी अवेलेबल होंगे और एडवांस टैक्स भी एडजस्ट हो पाएगा, ठीक है। फाइनल टैक्स रिजीम में हमने क्या देखा था? फाइनल टैक्स रिजीम में हमने देखा था कि ये इनकम जो एफटीआर में आ रही होगी वो ऑर्डिनेंस स्पेसिफाई करेगा कि ये इनकम एफटीआर की, ये इनकम एफटीआर की, ये इनकम एफटीआर की। जैसे एग्जांपल दी थी, एक्सपोर्ट की इनकम एफटीआर की, इंटरेस्ट इनकम एफटीआर की, डिविडेंड इनकम एफटीआर की, प्राइजेस एंड विनिंग्स एफटीआर, एग्जांपल दी थी मैंने आपको। ऑर्डिनेंस ने स्पेसिफाई कर दिया, फिर ऑर्डिनेंस ने ना सिर्फ ये स्पेसिफाई कर दिया कि कौन सी इनकम एफटीआर में जाएगी, ऑर्डिनेंस ने ये भी स्पेसिफाई करना है कि उस पर रेट क्या लगेगा, क्योंकि उस पर नॉर्मल रेट तो लग नहीं रहा। कौन सा रेट लगेगा? स्पेसिफाइड रेट लगेगा, स्पेसिफाइड रेट लगेगा, जो मैंने आपको कुछ लिखवा भी दिए थे, सही है। एक्सपोर्ट्स पर प्रोसीड्स पे 1% लग रहा होता है, इंटरेस्ट पे 15 लग रहा होता है, डिविडेंड पे 15 लग रहा होता है, प्राइजेस एंड विनिंग्स मैंने आपको बता दिया था। अच्छा एफटीआर की खुसूसी बात क्या होती है सर? उसमें से एक्सपेंसेस लेस नहीं हो सकते, उसमें से डिडक्टेबल अलाउंसेस लेस, टैक्स क्रेडिट्स भी लेस नहीं हो सकते। जो टैक्स कटता है गर्मा गर्म प्रोसीड्स पे कट जाता है, टैक्स एट सोर्स हो जाता है, टैक्स कलेक्शन और डिडक्शन एट सोर्स हो जाती है, गर्मा गर्म प्रोसीड्स पर टैक्स कट जाता है और वो गर्मा गर्म कटा हुआ टैक्स आपकी फुल एंड फाइनल टैक्स लायबिलिटी बन जाता है। अब ना मजीद कुछ टैक्स देना है और ना दिया हुआ टैक्स वापस मिलना है, ठीक हो गई बात, लॉस भी नहीं आ सकता। अच्छा भाई फिर हम आगे बढ़े और हमने देखा वेज नहीं, क्या देखा था हमने? मोड्स ऑफ टैक्स कलेक्शन, मोड्स ऑफ टैक्स कलेक्शन। सर किस किस तरह से
टैक्स कलेक्ट किया जाएगा, कलेक्ट किया जाएगा। अच्छा, अब ये दो अलग चीज़ें हैं। देखो रिजीम्स अलग है। रिजीम क्या है? वे ऑफ टैक्सिंग, टैक्सिंग का तरीका, टैक्सिंग का तरीका कि टैक्स हो कैसे रहा है। और जो दूसरी चीज़ हमने पढ़ी वो क्या है? कलेक्ट कैसे किया जाएगा। दो थोड़ी अलग अलग चीज़ें हैं, मिक्सअप नहीं करनी है, मिक्सअप नहीं करनी है। बात समझ आ रही है भाई? मिसाल के तौर पर मैं यूँ कह दूँ कि मैं आसान, देखो समझाने के लिए ना मैं बहुत आसान आसान सी मिसालें दे रहा हूँ क्योंकि उससे यूँ समझ आती है बात, ठीक है? अब मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूँ। मैंने कहा भाई आप KNS में पढ़ रहे हो? आपने कहा जी सर पढ़ रहे हैं। एक सब्जेक्ट की फ़ीस आपको पे करनी है, कितनी पे करनी है? फिर है कितनी फ़ीस? सर 20,000 रुपये फ़ीस है, मिसाल के तौर पर 20,000 रुपये फ़ीस है, ठीक है भाई। तो फ़ीस कितनी हुई? 20,000। हमने कहा सर पर सब्जेक्ट की फ़ीस है 20,000, दो सब्जेक्ट लेंगे तो 10% डिस्काउंट हो जाएगा, तीन लेंगे 20% डिस्काउंट हो जाएगा, चार लेंगे 30% डिस्काउंट हो जाएगा। अच्छा भाई ये तरीका हो गया फ़ी इम्पोज करने का तरीका, हो गया तरीका। लेने का तरीका में डिफर, पैसे लेने का तरीका में डिफर। कोई बंदा अपफ्रंट फीस पे कर देगा, कोई बोलेगा सर 10% रिजल्ट से पहले, क्योंकि रिजल्ट में थोड़ा सा ज़रा डाउटफुल है, तो 25% रिजल्ट से पहले ले ले, बाकी के पैसे रिजल्ट के बाद ले ले। बात समझ आ रही है? या मिसाल के तौर पर ऐसा हो जाएगा इंस्टॉलमेंट्स करवा लेगा कोई, देखो सर एक साथ पे करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, इंस्टॉलमेंट्स करवा दें प्लीज़, हर महीने हम 10,000 रुपये करके पे करते रहेंगे। तो देखो एक है फीस का लगना, वो फीस का लगना एक अलग चीज़ है, फिर है फीस के कलेक्शन का तरीका, वो अलग अलग हो सकता है। इन दोनों से कंफ्यूज नहीं होना कि सर आपने तो एक रिजीम बताया, फिर आपने वेज ऑफ कलेक्शन ऑफ टैक्स बताए, ये दोनों तो सेम है। नहीं सेम नहीं है, क्या ये बात दिमाग में बैठ रही है एवरीवन? किसी को कोई सवाल तो नहीं है? दो अलग अलग चीजें हैं। हाँ वेज ऑफ कलेक्शन ऑफ टैक्स, हमने कहा कलेक्ट कैसे होता टैक्स, तो कलेक्ट कैसे होता टैक्स। उसमें सबसे पहले मैंने बताया कि ऐसा नहीं होगा कि हुकूमत इंतजार करेगी कि आपका साल खत्म होगा, आप साल का PNL बनाओगे, साल की इनकम निकालोगे और उसके बाद टैक्स लगेगा। हमने कहा एक मैकेनिज्म होता है एडवांस टैक्स का, क्वार्टरली एडवांस टैक्स भी होते हैं, एक तो क्वार्टरली एडवांस टैक्सेस होते हैं और दूसरा विदहोल्डिंग टैक्स और एडवांस टैक्स एक और तरीके से भी लगता है, वो इनकम पे भी लग रहे होते हैं, वो एक्सपेंसेस पे भी लग रहे होते हैं, ठीक है? फिर मैंने आपको उसकी कई एग्जांपल्स दी थी। फिर हमने कहा वॉलंटरी बेसिस के ऊपर भी आप टैक्स पे कर रहे होते हैं रिटर्न ऑफ इनकम के साथ, और एक और तरीका भी बताया था मैंने कि आप वॉलंटरी बेसिस पर भी टैक्स पे कर रहे होते हैं और आप जब टैक्स पे कर चुके, रिटर्न फाइल कर चुके, तो बाद में ऑडिट भी खुल सकता है, चेकिंग भी हो सकती है और फिर टैक्स अथॉरिटीज़ आपसे डंडा मार के और पैसे भी ले सकती है अगर आपने गलत सलत कुछ कम टैक्स भरा होगा तो। अच्छा फिर हम आगे बढ़े और हमने कहा कि टैक्स ईयर का कॉन्सेप्ट हमने देखा। सबसे पहले हमने स्कोप ऑफ टैक्स देखा। स्कोप ऑफ टैक्स में क्या लिखवाया था मैंने आपको? टैक्स शैल बी इम्पोज्ड ऑन एवरी पर्सन हैविंग टैक्सेबल इनकम फॉर ईच टैक्स ईयर एट द रेट्स स्पेसिफाइड इन डिवीजन 1 पार्ट 1 फर्स्ट शेड्यूल, जो भी है फर्स्ट शेड्यूल, ठीक हो गई बात। उसके बाद फिर हमने देखा पर्सन का कॉन्सेप्ट। हमने कहा पर्सन टैक्स की दुनिया के अंदर पर्सन तीन तरह के, पहला इंडिविजुअल फर्द वाहिद जैसे मैं जैसे आप, दूसरा पार्टनरशिप AOP एसोसिएशन ऑफ पर्सन जिसकी कॉमन एग्जांपल पार्टनरशिप है, तो मैं उसको पार्टनरशिप बोल दूंगा आम तौर पर पार्टनरशिप, ठीक हो गई बात। तीसरी चीज कंपनी, तीन तरह के पर्सन हैं, तो वैसे सात तरह के लेकिन हमारे काम के और हमेशा ही हमारे काम के ये कितने ही रहेंगे? तीन ही रहेंगे, बाकी डेफिनेशन में जब आएगा तब देख लेंगे, कोई टेंशन नहीं लेनी उसकी। अभी चीज़ों को हमने आसान रखना है ताकि टैक्स से आपकी मोहब्बत कायम हो जाए, समझ रहे हो? तो मुश्किल चीज़ें दिखाऊंगा डर जाओगे ना आप लोग, यार क्या फायदा, वो बाद में। अच्छा तो पर्सन तीन तरह, इंडिविजुअल AOP और कंपनी। फिर मैंने क्या बताया था? टैक्स ईयर। फिर मैंने बताया जिस तरह से घर का बजट होता है, जिस तरह से कंट्री अपना हिसाब किताब करती है, उसी तरह से कंपनी भी तो अपना हिसाब किताब करती है ना साल के साल, मैंने कितना कमाया, मेरे क्या एक्सपेंसेस, क्या इनकम, और वो PNL और बैलेंस शीट तो हम बनाते रहे ना, बनाते रहे। तो सर वो PNL और बैलेंस शीट किसी ईयर के रेफरेंस से बनती थी, हम उसको कहते थे अकाउंटिंग ईयर। तो टैक्स की दुनिया में भी बहुत सारे ईयर्स हैं,
एक तो कहलाता है फिस्कल फाइनेंशियल ईयर, वो फिस्कल फाइनेंशियल ईयर कंट्री के पर्सपेक्टिव से होता है, जुलाई से जून चलता है, जब बजट बनता है, बजट आता है जून के महीने में, मिसाल के तौर पर जून 22 में बजट आ गया, वो एप्लीकेबल होगा जुलाई 22 से जून 23 तक, सही है, बजट आएगा पहले, एप्लीकेबल होगा अगले साल के लिए। बजट लॉ में कन्वर्ट होता है थ्रू फाइनेंस एक्ट, फाइनेंस एक्ट 2022 विल बी एप्लीकेबल फॉर टैक्स ईयर 2023, ठीक है, फाइनेंस एक्ट इज लॉ, जब ये असेंबली से अप्रूव हो जाता है ये लॉ बन जाता है और लॉ एप्लीकेबल हो जाता है, लॉ एप्लीकेबल हो जाता है फॉर द अपकमिंग ईयर, फॉर द अपकमिंग ईयर, ठीक हो गई बात। फिर मैंने बताया कि कंट्री के रेफरेंस से ही है नॉर्मल टैक्स ईयर आपका, और ये नॉर्मल टैक्स ईयर सबका नॉर्मल टैक्स ईयर है, मेरा भी नॉर्मल टैक्स ईयर है, आपका भी नॉर्मल टैक्स ईयर है, आपका भी नॉर्मल टैक्स ईयर है, सबको नॉर्मल टैक्स ईयर है। अच्छा, तो नॉर्मल टैक्स ईयर की डेफिनेशन आ गई, दिस इज पीरियड ऑफ 12 मंथ्स स्टार्टिंग फ्रॉम जुलाई 1st of July एंडिंग ऑन 30th June एंड इज डिनोटेड बाय द कैलेंडर ईयर इन विच द नॉर्मल टैक्स ईयर एंड फॉल्स, ठीक है, यानी अगर पहले जुलाई 2022 से शुरू हो रहा है और 30 जून 2023 पे खत्म हो रहा है तो इस टैक्स ईयर को हम नाम क्या देंगे, नॉर्मल टैक्स ईयर 2023 नाम देंगे, जी पाकिस्तान के हिसाब से, जी पाकिस्तान के हिसाब से, जाहिर सी बात है पाकिस्तान के हिसाब से, मेरे बच्चे पाकिस्तान के हिसाब से, बाकियों का टैक्स ईयर ऐसा नहीं, डिफर डिफर होता है, यूके का टैक्स ईयर डिफरेंट चलता है, ठीक है, वही बात, श्योर नॉर्मल टैक्स ईयर। फिर हमने कहा सर क्या हर किसी का नॉर्मल टैक्स ईयर होगा, हमने कहा नहीं हर किसी का नॉर्मल टैक्स ईयर नहीं होगा, स्पेशल टैक्स ईयर भी होंगे, स्पेशल टैक्स ईयर कौन से होंगे, एनी इनकम ईयर एंडिंग अदर देन 30th June, 30 जून के अलावा कोई भी इनकम ईयर एंड हो रहा है 12 महीने का तो वो क्या कहलाएगा, स्पेशल टैक्स ईयर, स्पेशल टैक्स ईयर। FBR has the authority to specify any special tax year for a class of taxpayer. किसी class of taxpayer के लिए special tax year वो अलग से specify कर सकते हैं, जैसे मैंने देखा था banks और insurance के लिए 31st December, sugar manufacturing companies के लिए 30th September वगैरह वगैरह, सही है। Special tax year को नाम कैसे दिया था हमने, सर हमने ये देखा था कि मिसाल के तौर पर if this is the special tax year पहली जैन 2022 से 31 दिसंबर 2022 तो हम ये देखेंगे कि हम नॉर्मल टैक्स ईयर की बैंड्स बनाएंगे, नॉर्मल टैक्स ईयर, भाई नॉर्मल टैक्स ईयर कब से कब तक है सर, हमने कहा नॉर्मल टैक्स ईयर है, नॉर्मल टैक्स ईयर ये वाला था पहली जुलाई 21 से 30 जून 22, फिर एक और नॉर्मल टैक्स ईयर था वो था पहली जुलाई 22 से 30 जून 23, तो हमने कहा कि ये है स्पेशल टैक्स ईयर, ये है नॉर्मल टैक्स ईयर, नॉर्मल टैक्स ईयर 23, ये है नॉर्मल टैक्स ईयर 22, हम देखेंगे स्पेशल टैक्स ईयर का एंड कौन से वाले नॉर्मल टैक्स ईयर में फॉल कर रहा है 23, तो हमने कहा इसको हम नाम दे देंगे स्पेशल टैक्स ईयर 2023। फिर मैंने एक शॉर्टकट भी बताया था, मैंने कहा था कि देख लेना कि एंडिंग मंथ किस ब्रैकेट में फॉल कर रहा है, जैन टू जून में फॉल कर रहा है तो सेम कैलेंडर ईयर वही टैक्स ईयर, और अगर जुलाई टू दिसंबर में फॉल कर रहा है तो जो कैलेंडर ईयर उसमें प्लस वन कर देना स्पेशल टैक्स ईयर। क्या ये सर टैक्स ईयर चेंज हो सकता है, हमने कहा जी टैक्स ईयर चेंज हो सकता है, उसका एक तरीका है, क्या तरीका है, अप्लाई टू कमिश्नर करना पड़ेगा, कमिश्नर को अप्लाई करना पड़ेगा, कंपेलिंग नीड शो करना पड़ेगी, कमिश्नर चाहे तो कंडीशंस इंपोज कर सकता है, सब्जेक्ट टू कंडीशंस वो आपको अप्रूवल दे सकता है, अप्रूवल भी दे सकता है, रिजेक्ट भी कर सकता है, और पहले से दी हुई अप्रूवल को विड्रॉ भी कर सकता है, लेकिन उसके लिए वो आपको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ट देगा, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ट देगा। अच्छा, फिर अगर उसने अप्रूव कर दिया तो वो एक ऑर्डर पास करेगा जिसमें वो मेंशन करेगा कि कब से आपका स्पेशल टैक्स ईयर इफेक्टिव है, क्या वो रिजेक्ट कर सकता है, जी रिजेक्ट कर सकता है, क्या आप रिव्यू एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं, जी रिव्यू एप्लीकेशन फाइल की जा सकती है टू बोर्ड, और बोर्ड जब हम कह रहे हैं रिव्यू एप्लीकेशन फाइल की जा सकती है टू बोर्ड चेयरमैन FBR, इसके ऊपर काफ़ी डिटेल में बात हो चुकी थी, और क्या यही बातें हुई थी, इतना ही पढ़ा था हमने, ठीक है अब बोलो बच्चा। नॉर्मल टैक्स ईयर साल में दो दफा क्यों होगा, कैलेंडर ईयर में, कैलेंडर ईयर में दो नॉर्मल टैक्स ईयर चेंज हो रहे होंगे, चेंज आ रहा होगा, नहीं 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 ऐसा ऐसा ये उल्टी सीधी लॉजिक से याद रखोगे तो भूल जाओगे, ये लॉजिक से क्यों याद रख रहे हो मेरे बच्चे, इससे याद नहीं रखो, बस स्पेशल टैक्स ईयर का मतलब जो टैक्स ईयर 30 जून के अलावा कभी भी खत्म हो, समर सिंपल, वो तो
मार्च से फेब भी चल सकता है, सही है, मई से मई भी चल सकता है, वो फिक्स नहीं करो उसको कि भाई मैंने जैन टू दिसंबर बोल दिया। शुगर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज का लिखा हुआ ना, हैंड आउट नहीं तुम्हारे पास, हैंड आउट है है? एलिमेंट ऑफ इनकम, जिस एलिमेंट ऑफ इनकम का नाम होगा मिसाल के तौर पर एक्सपोर्ट्स एफटीआर में चले जाएगा, मिसाल के तौर पर इंटरेस्ट इनकम एफटीआर में चले जाएगा, जो चीजें एफटीआर में चली जाएंगी एमटीआर में चली जाएंगी, फिर जो रह जाएंगी वो कहां चली जाएंगी, सारी एनटीआर में चली जाएंगी। ठीक हो गई बात? सर ये जो आपने बताया था कि हम कमिश्नर को अपील करते हैं और अगर वो रिजेक्ट कर देता है अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ट, क्या मतलब है अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ट? मतलब अगर कोई भी चीज रिजेक्ट हो रही है तो सामने वाले को सफाई का मौका दिया जाएगा, सफाई का मौका दिया जाएगा। भाई मिसाल के तौर पर आप दोनों का झगड़ा हो गया, आप दोनों मेरे पास आए सर, हम दोनों का झगड़ा हो गया, हम दोनों का फड्डा हो गया, ये बोल रहे हैं मैं सही हूँ, मैं बोल रहा हूँ मैं सही हूँ, मैं कहूँगा ठीक है आई एम गिविंग यू अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड, अपनी सफाई पेश करो, तुम क्यों बोल रहे हो कि तुम सही हो, मैं तो समझ रहा हूँ ये ठीक है, तुम जरा सफाई पेश करो, तुम क्यों बोल रहे हो तुम सही हो, इसका ये मतलब है। इसके बाद वो एक और डिसीजन देगा, फाइनल डिसीजन। भाई अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड के अंदर बेसिकली अगर वो सेटिस्फाई हो जाता है तो वो फिर आपकी बात मान लेगा, इसका ये मकसद होता है। ठीक है जी बेटा, सब्जेक्ट टू एनी कंडीशन से मैंने आपको बताया था कि कमिश्नर ये भी कर सकता है कि कोई एडिशनल फाइलिंग की कंडीशंस इम्पोज कर सकता है, मिसाल के तौर पर अभी हम देखेंगे कि वो कंपेलिंग नीड, अभी एक बात इसमें बाकी है कि कंपेलिंग नीड क्या हो सकती है मैंने नहीं बताया, अभी एक ही रीजन हो सकता है, मैंने बताया था आमतौर पर 99.99% केसेस में वही रीजन होता है, अभी आ रहा है वो रीजन, तो जब वो रीजन आएगा तो मैं आपको बता दूंगा एडिशनल कंडीशंस क्या हो सकती हैं, क्या हो सकती है बता दूंगा आपको, सही है? आ जाओ बच्चों, हैंड आउट तो खोल लो, हैंड आउट से भी हमने पढ़ लिया था, ऐसा ही है क्या, सबको ये बातें याद आ रही हैं? अच्छा क्वेश्चन टू बी, हैंड आउट का पेज नंबर 3 है मेरे बच्चों, हैंड आउट का है पेज नंबर 3 और देखो क्वेश्चन 2B नीचे आ रहा है, देखो क्वेश्चन 2B सितंबर 2007 आईकैप कैफ, वन ऑफ योर क्लाइंट इज अ सब्सिडियरी ऑफ अ फॉरेन कंपनी, यही रीजन होता है आमतौर पर ईयर चेंज करने का, बताता हूं समझाता हूं, वन ऑफ योर क्लाइंट इज अ सब्सिडियरी ऑफ अ फॉरेन कंपनी वांट्स टू चेंज इट्स अकाउंटिंग ईयर फ्रॉम 30 जून टू 31 दिसंबर as the income year of its parent company ends on 31 December. Advise the client about the requirements of income tax ordinance regarding change in tax year from normal to special. अच्छा, होता क्या है आमतौर पर? क्या आप लोगों ने ये कॉन्सेप्ट पढ़ा है, पेरेंट कंपनी और सब्सिडरी कंपनी का कॉन्सेप्ट पढ़ा है कभी किसी ने किसी स्टेज पे? जी बच्चा मेरे, वेरी गुड, यही कॉन्सेप्ट है बेटा, ये मिसाल के तौर पर है पेरेंट कंपनी, इसको आसानी के लिए हम कहते हैं अबू कंपनी, ये है सब्सिडरी कंपनी, इसको हम आसानी के लिए कह देंगे बेटा कंपनी, क्योंकि अभी हम बहुत बड़े नहीं हुए ना, छोटे हैं ना, अभी हमको पता नहीं है ना टेक्निकल बातें, तो हम आसानी से याद रखेंगे चीज़ों को आसानी से याद रखेंगे, जब बड़े हो जाएंगे डेफिनेशन पढ़ लेंगे, सब्सिडरी कंपनी किसको बोलते हैं, पेरेंट कंपनी किसको बोलते हैं, तो पता लग जाएगा, पेरेंट कंपनी सब्सिडरी कंपनी, ठीक है, ये सब्सिडरी कंपनी, अब मिसाल के तौर पर इसके भी शेयर्स हैं, इसकी ओनरशिप है, इसकी जो ओनरशिप है वो ज़्यादातर किसके पास है, पेरेंट कंपनी, मिसाल के तौर पर इसके 1,00,000 शेयर्स हैं, कितने शेयर्स हैं, 1,00,000 शेयर्स हैं, उस 1,00,000 शेयर्स में से 70,000 किसके पास हैं, 70,000 शेयर्स, यानी कि इस सब्सिडरी कंपनी की 70% ओनरशिप किसके पास है, पेरेंट कंपनी के पास है, जब 50% से ज्यादा ओनरशिप किसी कंपनी के पास होती है तो जब आप अकाउंटिंग में पढ़ेंगे इंशाल्लाह बड़े हो जाएंगे, एक अकाउंटिंग का स्टैंडर्ड है आईएफआरएस 3 एक अकाउंटिंग का स्टैंडर्ड है which is about business combinations, उसका नाम ही है business combination, तो आप जब FR2 में जाएंगे इंशाल्लाह, तो FR2 में आप लोग consolidation पढ़ेंगे, FR2 में आप business combination पढ़ेंगे कि कैसे
ग्रुप की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनती है। किसकी बनती है? ग्रुप की बनती है। अभी तो आप इसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अलग बनाते होंगे, ऐसा ही है, इसकी अलग बनाते होंगे, लेकिन फिर जब आप थोड़े बड़े हो जाएंगे तो आप ये देखेंगे कि अगर कोई कंपनी अबू कंपनी है और कोई कंपनी बेटा कंपनी है, अबू बेटा कंपनी से मुराद इस कंपनी के पास इस कंपनी के ज़्यादातर शेयर्स हैं, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स ये कहते हैं कि ये दो अलग अलग थोड़ी हैं, ये तो एक ही है। इसको कहते हैं सिंगल एंटिटी कॉन्सेप्ट। क्या कहते हैं इसको? सिंगल एंटिटी कॉन्सेप्ट। ये अलग अलग थोड़ी हैं। अब आपके अब्बू और आप अलग अलग थोड़ी हो, एक ही पार्टी हो ना भाई, क्या ख्याल है? एक ही पार्टी है ना, अलग अलग थोड़ी है। तो हम बोलेंगे भाई ये भी अलग अलग थोड़ी है तो एक ही है, और ये वैसे ही चलेगा जैसे इसकी ख्वाहिश होगी। इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर पे सारे इसी के डायरेक्टर बैठे हुए होंगे, ज्यादातर शेयर होल्डिंग इसी के पास है। कोई रेजोल्यूशन पास करनी होगी तो हुक्म का इक्का इसका चलेगा, ज्यादा शेयर इसके पास है। तो हम इसको बोलते हैं पेरेंट कंपनी, इसको बोलते हैं सब्सिडरी कंपनी। समझ आई बात? इतनी समझ काफी आपके लिए। फिर आओ थोड़ा पाकिस्तानी लॉज पे। पाकिस्तान के लॉज ये कहते हैं, अब ये पाकिस्तान के लॉज कहाँ पढ़ोगे? कंपनीज एक्ट में पढ़ोगे। जब इंशाल्लाह थोड़े से और बड़े हो जाओगे, कंपनी लॉ पढ़ोगे तो उसमें पढ़ोगे, कंपनीज एक्ट में पढ़ोगे। वो कंपनी लॉ क्या बोलता है आपको? कंपनी लॉ बोलता है कि जब कोई भी ग्रुप होगा, ये ग्रुप हो गया ना, दिस इज अ ग्रुप, तो इसकी इंडिविजुअल तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तुम बनाओगे, जरूरी है कि तुम इसकी कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल्स भी बनाओगे, यानी कि इन दोनों के मिला के भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाओगे। बात समझ आ रही है? मिसाल के तौर पर मैं कहूं मेरे अब्बा की वेल्थ है 2 करोड़, मेरी वेल्थ है 1 करोड़, तो अब लॉ ये कह रहा है कि अब मिला के भी तो बताओ आपके अब्बा की आपकी वेल्थ कितनी है, मैंने कहा 3 करोड़। मिसाल दे रहा हूं समझाने के लिए, सही है? तो यहां पे यही सीन होगा, इसकी फाइनेंशियल अलग बनाओगे, इसकी अलग बनाओगे, और फिर एक कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओगे। और कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना इतना आसान काम नहीं होता, ये नाको चने चबा देगा आपको, बहुत बड़ा काम होता है, टेक्निकल काम होता है, और सीए फाइनल के अंदर तो 25 मार्क्स का सवाल ही इसका आता है। कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना लो। अब कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट जब बनाओगे तो पता लगेगा कि वो क्या टास्क होता है। माशाल्लाह से नहीं मिक्स नहीं करना होता, ऐसे नहीं मिक्स नहीं। सर थोड़ा सा नमक डाल के, प्याज डाल के, मिर्ची डाल के मिक्स कर लें ऐसी हंडिया में, फिर थोड़ा सा उबाल लेंगे तो अच्छी सी फाइनेंशियल बन जाएगी? नहीं, ऐसा नहीं होगा बेटा, इसमें थोड़ा सा थोड़ी सी मुशक्कत होगी। जी मेरा बच्चा, अभी बताता हूँ, आता हूँ थोड़ा सा इस्तांबुल, सबर सब आएगा, कुछ ना आए तो मैं यहीं बैठा हूँ, कहीं नहीं जाऊँगा। अच्छा, तो ये समझ आ गई, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल्स बनेगी। अच्छा, अब ये कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल्स बनेगी अगर इसका ईयर एंड होगा फेब से शुरू होकर जैन पे खत्म हो रहा है, और इसका ईयर अक्टूबर से शुरू होकर सितंबर में खत्म हो रहा है, इसका फाइनेंशियल ईयर अलग चल रहा है, इसका फाइनेंशियल ईयर अलग चल रहा है, टैक्स ईयर समझ लो, अकाउंटिंग ईयर समझ लो, यूं समझ लो इसका टैक्स ईयर के हिसाब से अकाउंटिंग ईयर भी टैक्स ईयर के हिसाब से चल रहा है, इसका अकाउंटिंग ईयर टैक्स ईयर के हिसाब से चल रहा है, इसका अलग चल रहा है, इसका अलग चल रहा है। अब आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को मर्ज करना है, कर पाओगे? नहीं कर पाएंगे सर, मसले आएंगे, मुश्किल आएंगे, बहुत मुश्किलात आ जाएंगी सर, हमें इंटरमीजरी क्लोजिंग करनी पड़ेगी, एडजस्टमेंटें पास करना पड़ेंगी, मसले मसाइल हो जाएंगे, फिर ठीक तरीके से फाइनेंशियल्स बन पाए ना बन पाए, मसले होंगे हर दफ़ा कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल्स बनाने के अंदर मसले होंगे। हमने कहा सर कोई आसानी रास्ता निकालें कुछ, हमने कहा चलो रास्ता निकालते हैं, काम करो आप चेंज इन टैक्स ईयर कर लो, पेरेंट कंपनी का अक्टूबर से सितंबर है ना, आप टैक्स वाले को रिक्वेस्ट करो कि आपका टैक्स ईयर चेंज कर दे। मिसाल के तौर पर ये नॉर्मल चल रहा है, इसका चल रहा है जुलाई से, इसका नॉर्मल चल रहा है, तो सब्सिडरी टैक्स वाले के पास गई, कमिश्नर को अप्लाई किया, उसने बोला भैया मेरी जो पेरेंट कंपनी है ना उसका ईयर डिफरेंट है, उसका ईयर कब तक चल रहा है? अक्टूबर से सितंबर चल रहा है, मेरा अलग चल रहा है, तो आपसे दरख्वास्त ये है कि आप हमारा ईयर बराबर कर दें, यानी कि आप मेरा ईयर भी क्या कर दें? अक्टूबर से सितंबर कर दें, ताकि हो क्या, ताकि हमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कंपाइल करने में, सबमिशंस करने में, एससीपी को फाइलिंग करने में,
अपनी इंटरमीजरी कंपनी को क्वार्टरली रिपोर्टिंग करने में आसानी हो जाए। अभी हम बहुत तकलीफ से गुजर रहे हैं, तो टैक्स वाले बोलेगा ठीक है ये बात आपकी वजह है, हम आपको अलाउ कर देते हैं कि आप क्या कर लो अपना ईयर चेंज कर लो। ये एक रीजन होता है 99.9999% केसेस में, और कोई रीजन बता नहीं, ये होता है। ठीक होगी बात। फिर एक बच्चे का सवाल था कंडीशंस क्या हो सकती हैं, कंडीशंस क्या हो सकती हैं, सिंपल कंडीशन ये हो सकती है कि ठीक है आपका हमने अलाउ तो कर दिया, लेकिन अब आप अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ए सब्सिडरी कंपनी, अब तू अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी सबमिट करेगी और कंसोलिडेटेड भी सबमिट करेगी तू, हमने तुझे इसी रीजन के ऊपर अलाउ किया है ना, तो अब ना सिर्फ तू रिटर्न के साथ अपनी फाइनेंशियल सबमिट करेगी, जब तक तेरा स्पेशल टैक्स ईयर चलता रहेगा तू कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल भी सबमिट करेगी। कंडीशन लगा दी, लगा सकता कोई, रोक सकता टैक्स वाले को, नहीं रोक सकता। क्लियर अंडरस्टूड, किसी का कोई सवाल तो नहीं है, हम आगे बढ़ जाएंगे। जी बच्चा मेरे बच्चे, ये अलग इंडस्ट्री के अंदर है, ये अलग इंडस्ट्री में है, इसका टैक्स का कमिश्नर अलग होगा, इसका टैक्स का कमिश्नर अलग होगा, सही है, कमिश्नर भी अलग अलग होते हैं, जोन्स भी अलग अलग होती हैं, हो सकता है कि ये कराची में ही ना हो, ये पंजाब में अब हो सकता है कि पाकिस्तान में ही ना हो, फॉरेन कंपनी हो, बोलो क्या, कोई भी कंडीशन लगा सकता है ना, हमने पढ़ लिया इमे इम्पोज कंडीशन, अब कोई भी कंडीशन लगाए हमारी भला से, क्यों इतनी टेंशन ले रहा है, सुकून चिल। हाँ फॉरेन, मिसाल के तौर पर स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक इज अ सब्सिडरी ऑफ स्टैंडर्ड चार्टर्ड यूके, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक पाकिस्तान इज 98% सब्सिडरी, 98% होल्डिंग उसके पास है, स्टैंडर्ड चार्टर्ड यूके के पास। अच्छा चलो भाई बस इतना बहुत है, इतना बहुत है, अब पास्ट पेपर के सवाल पे आओ, सवाल पे आओ, अब सवाल पढ़ लें, फिर सवाल पढ़ लें, फिर तुम्हारा सवाल, शोर नहीं। क्वेश्चन 2B September 2007 ICAP-CAF, वन ऑफ योर क्लाइंट्स इज अ सब्सिडरी ऑफ अ फॉरेन कंपनी, वांट्स टू चेंज इट्स अकाउंटिंग ईयर फ्रॉम June 30 टू 31 December एज द इनकम ईयर ऑफ इट्स पेरेंट कंपनी एंड्स ऑन 31 December. Advise the client about the requirements of income tax ordinance regarding change in tax year from normal to special. तो क्या ये लिख लोगे अब? लिखना असल में वही है, ऊपर का procedure. कौन सा वाला? Change in tax year. अच्छा theory के सवालात को जब भी आप attempt किया करो, अब एक तो यही बात है कि procedure तो ये वाला लिखना है, लेकिन जब भी कोई ऐसा scenario आ जाए, अगला वाला भी पढ़ लो। Inspired Pakistan Limited IPL wants to change its accounting year from 30 June to 31 December as the income year of its parent company in USA ends on 31 December. Required. Advise IPL about the requirements of income tax ordinance regarding the change of tax year from normal to special. अब आसान है बहुत, आपने ये requirement लिख दी सारी तो ठीक हो गया, लेकिन कभी भी अगर ऐसे सवाल आया करें ना जिसे इसमें नाम लिखा हुआ है ना, Inspired Pakistan Limited wants to change its accounting year. IPL wants to change its accounting year. उसको एडवाइस करो, तो ऐसे ना कर दिया करो, डायरेक्ट हेडिंग डाली चेंज इन टैक्स ईयर इन एडिशन, और फिर आपने लिख दिया कि द कंडीशंस फॉर चेंज इन टैक्स ईयर लेट डाउन इन सेक्शन 74R टक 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 टक। ठीक है ये भी सही, मैं गलत नहीं कह रहा, लेकिन जब भी कभी ऐसा सवाल आया करे तो आपने कनेक्ट करना है सवाल को, आपने सवाल को जवाब से कनेक्ट करना है। आईपी मैं होता आपकी जगह तो मैं कैसे लिखता सवाल को, मैं जवाब कैसे देता, मैं जवाब देता Inspired Pakistan Limited is advised to follow below requirement for the change in tax year, और सारी रिक्वायरमेंट्स लिख दिया आपने, हाँ बुलेट्स में लिख दो कोई मसला नहीं है, ठीक लिखो, बस बुलेट्स में लिखो, तोप में लिखो, बम में लिखो, ठीक लिखो, सही है बात समझ आ गई। तो सवाल से जवाब को कनेक्ट जरूर कर दिया करो, यानी कि ऐसा इंप्रेशन ना जाए कि आप भरे पड़े थे वॉमिट कर दिया अपने पेपर के ऊपर। कनेक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट ICAP के सवालात के अंदर, तो फिर ये बहुत कम होता है, ACCA के सवालात होते इतने बड़े बड़े सवाल, और उसमें अगर आपने आंसर के साथ लिंक नहीं किया ना, मतलब एग्जामिनर पिनलाइजेस यू लाइक एनीथिंग, फिर पास करने मुश्किल है। इसमें तो चलो नहीं भी करोगे तो इतना रॉकेट साइंस मसला नहीं है, रिक्वायरमेंट ही बतानी है ना, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि ये आदत टैक्स में नहीं बनाओ, ये हर सब्जेक्ट में बनाओ ये आदत, कि कभी भी ऐसा ना लगे एग्जामिनर को कि सवाल अलग है जवाब अलग है,
है ठीक, बट मेक अ कनेक्शन इन बिटवीन इट, ठीक हुई बात, चाहे वो एक लाइन की नरेशन से ही कनेक्शन बन गया, देखो ना इतनी छोटी सी बात ही ना, IPL is advised to follow the below procedures let down in income tax ordinance for the change in tax year. और टक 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 करके आपने procedure वही लिख दिया, लेकिन इस एक लाइन से आपने आंसर को क्या कर दिया, कनेक्ट कर दिया, कर लोगे ये मेरे बच्चों? अच्छा ये तो मैंने देखो दो सवाल लिखे हैं जो पास्ट पेपर में आए हैं, एक 2007 का एक 2013 का, उसके बाद भी मेरी याददाश्त के मुताबिक ये चेंज इन टैक्स ईयर वाला, ये चेंज इन टैक्स ईयर वाला सेक्शन 2 से 3 बार और टेस्ट हो चुका है, ये एग्जामिनर का फेवरेट है, हर 3 अटेम्प्ट के बाद एग्जामिनर यही सवाल दे देता है, 3 मार्क का 4 मार्क का 2 मार्क का 3 मार्क का जितने मार्क्स का देना हो देगा, लेकिन यही सवाल दे देगा, चेंज इन टैक्स ईयर इतना फेवरेट है उसका, मुझे नहीं पता क्यों फेवरेट है, हो सकता है वो बच्चों को पास कराना चाहता हो, आसानी से बच्चे पास हो जाएं, हो सकता है। अच्छा भाई अब आखिरी टैक्स ईयर रह गया हमारे पास, किसी के कोई सवाल तो नहीं था बीच में ना? हाँ तुम्हारा था, हाँ तो उसी के लिए तो आ रहे हैं, तुम चैंपियन आदमी हो, उसी के लिए तो अगला कॉन्सेप्ट है, आ जाओ भाई बेटा अगला कॉन्सेप्ट, आवाज ना आए बेटा, ये बातें होती है ना, ये सारी चीजें जो दिमाग में आपके समाती है ना, उसे निकल जाती है, बातें करते हो ना क्लास में, बातें नहीं, पूरी अटेंशन इधर उधर हो जाती है। दोस्त ने पूछ लिया रात में डिनर का क्या प्लान है, ओ पार्टी, उधर ही निकल गए, सही है, फिर सारी अटेंशन डाइवर्ट हो गई। एक वैसी बात बता रहा हूँ सॉफ्ट नोट पे, माइंड नहीं करना, सीए के सफर में दोस्त सिर्फ उसको बनाओ जो तुम्हारे सफर में तुम्हारी हेल्प कर सकता है, जो बंदा तुम्हें तुम्हारे डायरेक्शन से डाइवर्ट करे दोस्त को चेंज मारो, बात समझ आ रही है? मैं हमेशा एक चीज पे बिलीव रखता हूँ, बिलीव क्या मतलब, दिस इज इट, दोस्त कौन होता है, हु इज अ फ्रेंड सर, या वो फ्रेंड और फ्रेंडशिप का मकसद क्या होता है, फ्रेंडशिप का मकसद इज ऑलवेज टू हेल्प ईच अदर, मेरा ख्याल है, या आपका दोस्त आपको इस वक्त बिजनेस तो कोई कर नहीं रहे, पढ़ाई में हेल्प कर रहा होगा, या आपका दोस्त आप और आपके दोस्त का मिजाज मिलता जुलता है, दोनों का माइंडसेट एक है, मिसाल के तौर पर दोनों थोड़े सा बाइखलाक लोग हैं, तो लाइक ठीक है भाई मेरा दोस्त बड़ा बाइखलाक है, नेक आदमी है, दीनदार आदमी है, सच्चा आदमी है, तो उससे आपको बेनिफिट मिलेगा बेनिफिट, अगर आपका दोस्त अच्छा आदमी है, नेक आदमी है, उसका साथ आपको बेनिफिट देगा, अगर वो पढ़ने लिखने वाला स्टूडेंट है उसका साथ आपको बेनिफिट देगा, लेकिन कोई दोस्त ऐसा है जिसका सिंपल काम सिर्फ ये कि तुमको बार बार तंग करना, चल आज इधर चलते हैं, चल आज उधर चलते हैं, चल आज ये करते हैं, चल आज वो करते हैं, और उससे आपको दीनी लिहाज से, इखलाकी लिहाज से, पढ़ाई के लिहाज से एक टके का फायदा नहीं मिल रहा, लेकिन सर जब भी जाते हैं खाना मुफ्त का वही खिलाता है। अब ऐसे रीजंस का मेरे पास कोई जवाब नहीं है, ठीक है, तो मैं ये समझता हूँ कि आपके इर्द गिर्द वही लोग होने चाहिए जो इस जर्नी में आपकी हेल्प कर सके, माइंड नहीं करना मेरी बात को, एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर आपका दोस्त भी अच्छे दिमाग का होगा ना, आपको मोटिवेट करने वाला होगा, आपकी हेल्प करने वाला होगा, अबे यार कोई मसला थोड़ी है, कोई मुश्किल थोड़ी है, ये तुझे तू क्यों डर क्यों रहा है, टेंशन नहीं ले भाई, ये हो जाएगा, आसान टॉपिक है, कोई मसला नहीं है, सर के पास चलेंगे, सर दोबारा समझा देंगे, यार मैं समझा दूंगा, कोई टेंशन नहीं है, तू परेशान ना हो, मतलब वो आपको हेल्प कर रहा है, ये सबसे बड़ी चीज है इस जर्नी के अंदर, मोटिवेशन, एंड कीप योर सेल्फ मोटिवेटेड, डीमोटिवेट नहीं करो अपने आप को, मैंने आपको बताया ना कुछ अल्फाज का इस्तेमाल अपनी जर्नी में नहीं करना, ये मैं नहीं कर सकता, डोंट डू दिस, क्योंकि ये आपकी एनर्जी को वैसे कम कर देगा। देखो इंसान क्या है, इंसान के अंदर इमोशंस हैं, ठीक है, अगर किसी ने आपको इमोशनली लेट डाउन कर दिया, ये नहीं कर सकता, वो
बेचारा खुश दिल शाह, इतनी गालियां दी इन लोगों ने उसको, उससे वो बैट भी नहीं पकड़ पा रहा, कैच भी छोड़ रहा है। बाबर आजम इतनी लान तान कर दी बेचारे से, कल दो कैच छूट गए, बैटिंग तो हो ही नहीं थी, कैच भी छूट गए। तो भाई आप अपने आप को जो है ना हमेशा पॉजिटिव रखो, अपने आप को हमेशा मोटिवेटेड रखो, आई कैन डू दिस। मैं वक्तन फवक्तन स्टूडेंट से अपनी जर्नी भी शेयर करता हूँ, अच्छी बातें शेयर करता हूँ, क्योंकि आई हैव ऑलवेज बीन पॉजिटिव थ्रू आउट माई जर्नी। मैं हमेशा से बड़ा पॉजिटिव रहा। अच्छा, ना तो मेरे घर में कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट था, ना मेरे खानदान में कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट था, एंड आई बिलोंग टू अ मेमन फैमिली। और मेमन फैमिली के अंदर आपको पता है कि पढ़ने लिखने का रुझान बहुत ज़्यादा होता भी नहीं है, काम धंधे के ऊपर फोकस ज़्यादा होता है, ठीक है, कारोबार पे, काम काज पे, पैसे कमाने पे फोकस ज़्यादा होता है, ठीक है। और ऐसा भी नहीं था कि मेरे अम्मा अब्बा बहुत पढ़े लिखे थे, मेरे अम्मा अब्बा मैट्रिक इंटर पास, बट दे ऑलवेज इनकरेज्ड मी, तू पढ़ बस बेटा, तू पढ़, और पढ़ाई के अलावा कुछ ना कर, टेंशन ही नहीं, तूने सिर्फ पढ़ना है। दे ऑलवेज मोटिवेटेड मी। आप यकीन करो, आज मैं बच्चों को देखता हूँ ना, तो बच्चे परेशान होते हैं, सर मैं एक पेपर उठाऊँ, दो पेपर उठाऊँ, सर तीन उठा लूँ, सर चार उठा लूँ, अच्छा दो तीन चार में ठीक है, अच्छी बात है, हर इंसान को अपनी कैपेसिटी के हिसाब से डिसीजन लेना चाहिए, बट लेट मी टेल यू समथिंग। अच्छा, मैं भी कोई बहुत ज़्यादा ऐसा कोई मैं मेरिट पोजीशन होल्डर या मैं कोई गोल्ड मेडलिस्ट स्टूडेंट नहीं था, मैं भी आपकी तरह के स्टूडेंट था, हाँ लेकिन एक बहुत अच्छा स्टूडेंट था, बहुत अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह स्टूडेंट था मैं, यानी कि मेरे सी इंटर के अंदर कोई पेपर नहीं रुका, अल्हम्दुलिल्लाह सी इंटर के अंदर मेरा कोई पेपर नहीं रुका। फिर आया सी ए फाइनल, अच्छा वो वैसी मोटिवेशन हो जाती है। अच्छा, जब सी ए इंटर का पेपर ना रुके तो इंसान को वैसे ही सी ए की जर्नी टच होती हुई नजर आती है, अब हाथ लगा लूंगा मैं इंशाल्लाह, ठीक है, हर्डल्स आएंगी, एक आध पेपर रुक भी सकता है। अच्छा, जिंदगी में मेरा कोई पेपर नहीं रुका होता, सी ए इंटर में कोई पेपर नहीं रुका, फेल होने की तो आदत थी नहीं, लेकिन अब सी फाइनल में तो पेपर रुकना था, अल्लाह को पता था इसका रुकना है मैंने पेपर, तो थोड़ी सी ट्रेनिंग कैसे हो गई, मैंने बताया था बी कॉम पार्ट टू का पेपर रुक गया मेरा, बताया था ना मैंने आप लोगों को, बी कॉम पार्ट टू का पेपर रुक गया, वो भी कौन सा, अकाउंटिंग का। हालांकि मैंने घर वालों को बोल दिया था बी कॉम पार्ट टू के पेपर इतने बुरे हुए हैं, ऐसे बेकार हुए हैं, क्योंकि लेट शीटिंग चलती थी, रात रात तक लेट शीटिंग चलती थी, पढ़ने का मौका नहीं मिलता था, गैप छुट्टी मिलती नहीं थी, इंचार्ज देता नहीं था छुट्टी, बोलता था पागल बीकॉम करेगा तू, कोई जरूरत नहीं बीकॉम करने की, उससे मिन्नत समाजत करके तो पेपर देने जाता था मैं, तो पढ़ने का टाइम कहाँ से मिलता, जब क्लाइंट से कराची यूनिवर्सिटी जा रहे होते थे, बस में जा रहा होता था, तब उसको किताब खोल के पढ़ रहा होता था मैं, तो मैंने बोला यार एक दो पेपर तो रुक सकते हैं, अकाउंटिंग के अंदर आएंगे टाइट मार्क्स, सारे पास हो गए अकाउंटिंग का, रुक गया, उसके बाद थोड़ा दिल खुल गया फेल हो सकते हैं भाई जिंदगी में, ऐसा नहीं है कि फेल नहीं हो सकते। अच्छा, फिर सीए फाइनल में पहुंचे, मैंने आपको बताया कि सीए फाइनल का डिफिकल्टी लेवल इज वे मोर डिफिकल्ट, इट्स वे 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 मोर डिफिकल्ट, मतलब आप किसी पेपर को मल्टीप्लाई पर 10 कर दो तो उसका वो डिफिकल्टी लेवल है। और मुझे सीए फाइनल की अटेम्प्ट तो बनती है 1.5 साल बाद, जैसे ही मैं फर्म में गया मेरे मुझे कुछ और तरह की मस्ती थी, आप लोगों की तरह की नहीं थी, मुझे थी पेपर्स देता रहूँ मेरा, तो मैंने ACCA स्टार्ट कर दिया, तो लोगों ने मुझे और गालियाँ देना शुरू कर दी, अबे दो दो बजे तेरी लेट शीटिंग हो रही है, क्लासेज उससे ले पढ़ा तो उससे जाने का सीए फाइनल का, तो ACCA अला यार मैं देख लूँगा, बाकी सब भी कर रहे थे मेरे सर्कल के अंदर एक दो लोग क्लाइंट पे, मैंने ACCA स्टार्ट कर दिया, अल्हम्दुलिल्लाह ACCA के पेपर मेरे स्टेट निकलते चले गए। मैंने कुछ प्लानिंग बनाई, मैंने कहा देखो 1.5 साल के बाद सीए फाइनल की अटेम्प्ट बनेगी, 6 महीने में पहले ACCA के 4 दूंगा, फिर 6 महीने बाद 2 दूंगा, ये 6 हो गए, फिर जब मेरी सीए फाइनल की अटेम्प्ट बनेगी ना तो मेरे ACCA के फाइनल के पेपर्स होंगे, तो मैं सीए के फाइनल के पेपर भी दूंगा साथ साथ ACCA के फाइनल के पेपर भी दे दूंगा। मैं जिसको बताता वो पहले तो हंसता, तो तेरा दिमाग दिमाग सही है, सीए फाइनल के पेपर ही लोगों से दिए नहीं जा रहे, तू ACCA के भी देगा, यार मैंने तो प्लानिंग ही ऐसी की हुई है, सोच के तो मैंने ये रखा हुआ है। अब लोग 2-3 पेपर में आज इतना डर रहे होते हैं, लेट मी टेल यू हाउ मच पेपर्स आई पिक्ड अप, जब मेरी सीए फाइनल की अटेम्प्ट थी, सो 4 पेपर्स ऑफ सीए फाइनल
ऐसे खतरनाक पेपर थे, सोच तुम्हारी। एंड इन द वेरी नेक्स्ट वीक मंडे ट्यूजडे को दो ACCA के फाइनल के पेपर, चार पेपर CA फाइनल के द वेरी नेक्स्ट वीक। अच्छा विदाउट गैप होते थे, गैप भी नहीं होते थे, हाँ बता दूंगा तुमको, सारे CA फाइनल के पेपर विदाउट गैप, चार दिन में चार पेपर, एक दो तीन चार, सैटरडे संडे का गैप, मंडे ट्यूजडे ACCA के पेपर। यानी कि इन अ सिंगल अटेम्प्ट आई अटेम्प्टेड हाउ मच, सिक्स पेपर्स। अच्छा मुझे ACCA के पेपर की कुछ टेंशन नहीं होती थी, सिर्फ एक टेंशन होती थी, ACCA का पेपर बहुत महंगा था और मेरे अम्मा अब्बा फीस देते थे, जाहिर सी बात है। अच्छा फर्म में मेरी स्टाइपेंड जमा होती थी, उस वक्त 6,500 रुपये मिलते थे, लेकिन मेरे अम्मा अब्बा कहते थे नहीं बेटा ये तू सेव कर ले, कोई टेंशन नहीं, इसको तो खर्च ना कर, इसको तो सेव कर। मेरा नेचर भी ऐसे ही था, पैसे अम्मा अब्बा देते थे, मुझे बस ये टेंशन होती थी कि ACCA का पेपर रुकेगा ना तो डस पड़ेगी बहुत बड़ी। 6 दिए, अल्लाह पाक का करना क्या हुआ, उन 6 में से आई क्लियर्ड 5, अल्हम्दुलिल्लाह। ACCA के दोनों निकाले और CA के 1, 2, 3, कंपनी लॉ रुक गया, जो मैंने बताया था ना नफरत थी मुझे उस सब्जेक्ट से, वो ही रुक गया। अच्छा होता ये था CA फाइनल में अगर आप 3 निकाल लो मॉड्यूल ई के, देन यू कैन अटेम्प्ट मॉड्यूल एफ। ऐसे ही होता ना आप लोगों के साथ भी, 2 निकाल लो ग्रुप ए के तो बी में जाओगे, ऐसे ही कुछ है ना सीन। तो वहाँ ये था कि 3 निकाल लो CA फाइनल के तो एफ की अटेम्प्ट बन जाएगी, मॉड्यूल एफ की अटेम्प्ट बन जाएगी। तो 3 निकल गए, एफ की अटेम्प्ट बन गई। अब एफ में कितने, ई का कितना, तो CA के कितने बचे, अगली अटेम्प्ट में हाउ मच आई हैड टू अटेम्प्ट, 5, और ACCA के बचे थे 3। अब मैंने सोचा जंप तो मारनी है, सर पे कफन बांध लिया मैंने, एंड आई अटेम्प्टेड 8 पेपर्स। जल्दी मुझे मुझसे ज्यादा मेरे अब्बा को दिए, नहीं तू बेटा तू दे देगा पेपर, तू कर लेगा पास। मैं बोला अब्बा पढ़ना पड़ता है, पढ़ना पड़ता है, नहीं तू टेंशन नहीं लेना, तू दे दे पेपर। अच्छा अब्बा को ये लगता था पेपर दे दूंगा तो पास हो जाएगा। आदत खराब हो गई थी ना अम्मा अब्बा की, CA इंटर में तो पेपर रुका नहीं था, फिर CA फाइनल के भी 4 और 2, 6 दिए तो 5 निकल गए। अब अब्बा को ऐसा लगा ज्यादा पेपर देने से निकल जाता है, जो मैंने बताया था ना, अम्मा अब्बा को तो पता नहीं था पढ़ना कितना पड़ता है। अच्छा लेकिन मैंने स्ट्रैटेजी खैर ऐसी ही रखी थी कि जब मेरा एडवांस फाइनेंशियल रिपोर्टिंग का पेपर CA का हो तो तभी ACCA का भी हो, मेरा जब ऑडिट का पेपर CA का हो तो अगले वीक में किसका हो, ACCA का ऑडिट का हो। तो मैंने सिनर्जी बनाई थी, बट दीज पेपर वर टू हैवी पेपर्स। अच्छा आप यूं समझो कि इतना आसान नहीं है, ऑडिट का एक पेपर देकर आया, अभी मुझे पता है कि 2 दिन बाद ऑडिट का एक और पेपर भी देना है, तो इंसान के अंदर एक अजीब सी फीलिंग आती है ना, सुस्ती सी आती है यार, अभी तो दे के फारिग हो यार, अभी फिर देना एक पेपर। सो मॉड्यूल एफ में हिम्मत करके, अच्छा उसमें फिर सीन ये था कि चूंकि मैंने आपको बताया ना हम लोग लेट शीटिंग बहुत करते थे, तो फिर सीनियर्स हमें बेनिफिट भी देते थे, यानी कि पेपर से पहले छुट्टियां भी मिल जाती थी, CA के पेपर्स के लिए 2 महीने की छुट्टियां मिलती थी। अच्छा हमको काम करने की इतनी आदत थी, छुट्टियों की आदत ही नहीं थी, अब छुट्टियां मिल गई, अब घर बैठ के सिर्फ पढ़ना है, इतनी बोरियत होती थी, सोच है आपकी, पढ़ पढ़ के पागल हो गया मैं, इतना टाइम, अब पढ़ने के अलावा कुछ है ही नहीं, सोच रहा हूँ करूँ क्या, बस पढ़ना है। इसके आगे की स्टोरी बाद में सुनाऊंगा, सस्पेंस। आठ पेपर्स दिए थे मैंने, उसके बाद का सस्पेंस बाद में। अच्छा भाई ट्रांजिशनल टैक्स ईयर। व्हेन आई रिकॉल माय जर्नी ऑफ CA एंड ACCA, मेरे जहन में, मेरे दिल में, मेरे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का शुक्र आता है बस, इसीलिए मैं रिपीट करता हूँ। जी बेटा यही सस्पेंस छोड़ा मैंने, बाकी की कहानी बाद में। मेरी जिंदगी में बहुत कहानियां हैं, वक्तन फवक्तन सुनाऊंगा ना, जहां बोर हो रहे होगे वहां पे कहानी आएगी। हाँ ये ब्रेक की बजाय छोटी छोटी कहानियां, लेकिन जब इंशाल्लाह क्लास, अभी तो देखो मैं 2.5 घंटे की क्लास ही चलाऊंगा,
अभी मेरा प्लान ये है कि जरा थोड़े दिन तक 10 से 12:30 ही चलेगी, लेकिन जब 3 घंटे की क्लास हो जाएगी तो देन आई विल बी गिविंग यू 15 मिनट्स ब्रेक, तो फिर हम ब्रेक भी लेंगे। अच्छा आ जाओ बेटा जल्दी जल्दी, सबसे पहले अब एक कॉन्सेप्ट है उसके बाद हम जिंदगी में आगे बढ़े ना यार, ये बहुत स्पीड भी तो बढ़ानी पड़ेगी ना हमें। ट्रांजिशनल टैक्स ईयर बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बिल्कुल बच्चों वाला कॉन्सेप्ट है, 2 मिनट के अंदर डन एंड डस्टेड हो जाएगा, देखना बस और फिकर। सबकी तवज्जो इधर दिलावर, नॉर्मल टैक्स ईयर 1 जुलाई 2022 एंड कब हो रहा 30 जून 2023 नॉर्मल टैक्स ईयर। अब सर इस मिसाल के तौर पर ये मिस्टर ए है या कंपनी ए कर लो, चलो इसने एप्लीकेशन दी कि भाई मुझे नॉर्मल टैक्स ईयर से शिफ्ट करना है अपने आप को किसमें, स्पेशल टैक्स ईयर में। अच्छा भाई स्पेशल टैक्स ईयर आपको कब से शुरू होना चाहिए, उसने बोला मेरा स्पेशल टैक्स ईयर 1 अक्टूबर से शुरू होगा और 30 सितंबर पे ख़त्म होगा, तो 1 अक्टूबर सॉरी हाँ 23 1 अक्टूबर 2023 से 30 सितंबर 2024। तो हमने कहा सर ये है नॉर्मल टैक्स ईयर 2000, बेटा बातों की आवाज ना है, बातों की आवाज ना है, और ये है नॉर्मल टैक्स ईयर सॉरी ये है स्पेशल टैक्स ईयर 2000 आप बताओगे, आप बताओगे ब्लू शर्ट आप आर यू श्योर गुड 2025 स्पेशल टैक्स ईयर 2025 ठीक है, नॉर्मल टैक्स ईयर 2023 स्पेशल टैक्स ईयर 2025। इस पूरे साल का रिटर्न फाइल होगा, इस पूरे स्पेशल टैक्स ईयर का एक रिटर्न फाइल होगा, रिटर्न मतलब इनकम एक्सपेंसेस पर्टिकुलर्स वगैरह सारे जिस पे टैक्स वैक्स लगेगा आपका। ये पीरियड एक ऐसा पीरियड रह गया जो यतीम रह गया, यतीम कैसे मतलब सर, यतीम का मतलब ये कि जो ना इस वाले टैक्स ईयर में आ रहा है जो ना इस वाले टैक्स ईयर में आ रहा है, इस पीरियड की भी तो कुछ इनकम होगी, इस पीरियड के भी तो कुछ एक्सपेंसेस होंगे, क्या ख्याल है? अज्यूम करो इस पीरियड की इनकम है 25 लाख रुपए की, अब वो 25 लाख रुपए की इनकम तो ना इस रिटर्न में डिक्लेयर हुई ना इस रिटर्न में डिक्लेयर हुई, ना इधर टैक्स लगा ना इधर टैक्स लगा, हमने कहा ये तो यतीम पीरियड हो गया सर। और जब भी टैक्स ईयर चेंज होगा नॉर्मल से स्पेशल में जाएगा, स्पेशल से वापस नॉर्मल में जाएगा या स्पेशल से स्पेशल में जाएगा, तो सर ऐसा यतीम पीरियड पैदा हो ही जाएगा, हाँ या ना? अब सर इसको क्या करें? मैंने कहा ये पिछला नॉर्मल टैक्स ईयर, ये नया स्पेशल टैक्स ईयर, तो हमने कहा ये जो पीरियड है ना इसे आप कह दो ट्रांजिशनल टैक्स ईयर। इसकी डेफिनेशन क्या है? इसकी डेफिनेशन हम हैंडआउट में तो बाद में देखेंगे, आओ पहले बोर्ड पे देख के इसकी डेफिनेशन खुद ही बना लेते हैं। पीरियड सुनना, मेरी बातों को गौर से सुनना, ये लिखा हुआ हैंडआउट के अंदर, सुन लिया समझ लिया याद हो गया, नहीं सुना नहीं समझा याद नहीं होगा। पीरियड फ्रॉम द एंड ऑफ लास्ट फुल टैक्स ईयर, पीरियड फ्रॉम द एंड ऑफ लास्ट फुल नॉर्मल टैक्स ईयर टिल द स्टार्ट ऑफ न्यू टैक्स ईयर, टिल द स्टार्ट ऑफ न्यू टैक्स ईयर इज द ट्रांजिशनल टैक्स ईयर। क्या अंग्रेजी समझ आ रही है? अब पढ़ लेते हैं। Where the tax year of a person changes as a result of an order of the commissioner, किसी person का tax year change हो रहा है, special से normal जा रहा है, normal से special जा रहा है, या special से special हो रहा है, tax year change हो रहा है, order of the commissioner of income tax, either from the normal tax year to special tax year or vice versa, normal से special, special से normal, और एक और भी category होती है special से special, वो भी हो सकता है।
द पीरियड बिटवीन द एंड ऑफ लास्ट टैक्स ईयर प्रायर टू चेंज एंड ऑफ बिटवीन द एंड ऑफ देखो बोर्ड पे लास्ट टैक्स ईयर प्रायर टू चेंज तो ये प्रायर टू चेंज का जो एंड है वहां से शुरू होगा द पीरियड बिटवीन एंड ऑफ लास्ट टैक्स ईयर प्रायर टू चेंज एंड द डेट ऑन विच द चेंज्ड टैक्स ईयर कमेंसेस एंड द डेट ऑन विच बोर्ड पे देखो एंड द डेट ऑन विच चेंज्ड टैक्स ईयर कमेंसेस यानी पिछला पूरा टैक्स ईयर जब एंड हुआ उस डेट से नया टैक्स ईयर जो स्टार्ट हुआ उस डेट तक ये जो पीरियड होगा ये क्या है यही है सर ट्रांजिशनल टैक्स ईयर ये जो ये है TTY खतरनाक शक्ल लग रही है ये नोज हो गई इसकी स्माइली फेस शबे क्योंकि हमने देखो इसको खुश कर दिया ना ये वहां पे भी नहीं आया यहां पे भी नहीं आया हमने इसको नया नाम दे दिया ट्रांजिशनल टैक्स ईयर अच्छा भाई जबरदस्त हो गया ये तो अब इसको नाम कैसे दें सर अगला सवाल इसको नाम कैसे दें इसका नाम कैसे रखें इन शॉर्ट इसके नाम रखने का तरीका सलीका उसलूब वही है जो स्पेशल टैक्स ईयर का था फिर से रिपीट कर रहा हूं ट्रांजिशनल टैक्स ईयर का नाम रखने का तरीका वही एग्जैक्ट तरीका जो किसका था स्पेशल टैक्स ईयर जो किसका था आ जाओ भाई अब नाम रखते हैं इसका ये ट्रांजिशनल टैक्स ईयर है मैं यहां ड्रॉ कर रहा हूं मैग्नीफाइंग ग्लास के साथ अच्छा भाई ये है ट्रांजिशनल टैक्स ईयर कब से शुरू हो रहा है सर पहली जुलाई 23 से शुरू हो रहा है कब खत्म हो रहा है 30 सितंबर 23 को खत्म हो रहा है ट्रांजिशनल टैक्स ईयर है अच्छा एक बात और पता लगी कि सर ये ट्रांजिशनल टैक्स ईयर 12 महीने से कम का ही होगा फिर से रिपीट कर रहा हूं सर ये ट्रांजिशनल टैक्स ईयर 12 महीने से कम का ही होगा लॉजिकल सी बात है अच्छा स्पेशल टैक्स ईयर को नाम देने का तरीका क्या था हम ये देखते थे कि स्पेशल टैक्स ईयर किस नॉर्मल टैक्स ईयर के बैंड में फॉल कर रहा है ये देखते थे बताओ सर सिंपल सी बात है किस नॉर्मल टैक्स ईयर के बैंड में फॉल कर रहा है पहली जुलाई कहां चला गया पहली नहीं सर पहली जुलाई 23 से 30 जून 24 ठीक है तो सर ये है नॉर्मल टैक्स ईयर 2024 और सर ये ट्रांजिशनल टैक्स ईयर इस NTY में फॉल कर रहा है तो मैं इसको नाम दूंगा ट्रांजिशनल टैक्स ईयर 2024 तो सर इस पर भी वो वाला शॉर्टकट एप्लीकेबल होगा जो स्पेशल टैक्स ईयर पे था बिल्कुल इस पे भी वो वाला शॉर्टकट एप्लीकेबल होगा जो स्पेशल टैक्स ईयर में था क्या था कि अगर स्पेशल टैक्स ईयर का जो मंथ है ईयर एंड का जो मंथ है वो जैन टू जून में होगा तो सेम कैलेंडर ईयर और अगर जुलाई से दिसंबर में होगा तो कैलेंडर ईयर प्लस वन अब ये देखो किसमें है जुलाई से दिसंबर में फॉल कर रहा है 30 सितंबर 2023 जुलाई से दिसंबर में फॉल कर रहा है 30 सितंबर 2023 तो टैक्स ईयर क्या होगा कैलेंडर ईयर प्लस वन 2024 कोई बच्चा ऐसा जिसको ये नाम देने में मसला हो रहा है थोड़ा एक्सप्लेन कर दें निमरा बेटा क्या एक्सप्लेन कर दूं मैं 2 घंटे से बहुत कुछ बोले जा रहा हूं ये टैक्स ईयर आई होप ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया अगर आपको प्रॉब्लम है तो प्लीज बता दें बेटा किसी को इसमें प्रॉब्लम नाम देने में मसला सेम अच्छा ठीक है बेटा बिल्कुल स्पेशल टैक्स ईयर की तरह नाम देना है और कुछ भी नहीं करना अच्छा भाई एग्जाम्पल पढ़ेंगे जरा हैंड आउट नंबर
वन पेज नंबर थ्री इसकी एक छोटी सी एग्जाम्पल। अच्छा ये एग्जाम्पल ट्रांजिशनल टैक्सियर की ही है, इसको रीड कर लेता हूं मैं। द नॉर्मल टैक्सियर ऑफ एबीसी लिमिटेड वॉज द पीरियड फ्रॉम पहली जुलाई 17 से 30 जून 18 ऑन एन एप्लीकेशन बाय एबीसी लिमिटेड कमिश्नर ग्रांटेड अप्रूवल टू अडॉप्ट स्पेशल टैक्सियर ऑफ 30th September ईच ईयर। द पीरियड फ्रॉम पहली जुलाई 2018 टू 30th September 2018 विल बी ट्रीटेड एज ट्रांजिशनल टैक्स ईयर। और कोई मुझे बताया इसको क्या नाम दूं मैं? ट्रांजिशनल टैक्स ईयर 2019। वेरी गुड। अच्छा अब ये डब्बा है और इस डब्बे में कुछ टैक्स ईयर्स बताने हैं, जिससे मैं पूछूंगा वही जवाब देगा। सब जवाब नहीं देंगे, इज्तिमाई जवाब नहीं देगा कोई भी। डिटरमिन द टैक्स ईयर इन रिस्पेक्ट ऑफ ईच अकाउंटिंग पीरियड मेंशनड बिलो। पहली सितंबर 2017 से 31 अगस्त 2018 आप बताओगे बेटा टैक्स ईयर 2000 स्पेशल टैक्स ईयर नॉर्मल टैक्स ईयर है। वेरी गुड। स्पेशल टैक्स ईयर 2019 पहली जैन 2018 से 31 दिसंबर 2018 बेटा आप बताएं जी बेटा स्पेशल टैक्स ईयर 2019। गुड। पहली अप्रैल 2018 से 31 मार्च 2019 तुम बताओगे बेटा क्यों इनके हैंडआउट में क्यों देख रहे हो? तुम्हारा हैंडआउट कहाँ है? तो बोलो ना मेरे बच्चे बोलो ना, किसके पास हैंडआउट नहीं है? वैसे तो मैं माइंड कर जाता हूँ कि बच्चा हैंडआउट के लिए पूछता है तो, लेकिन पढ़ा हुआ है तो इसलिए बोल रहा हूँ। हाँ किसके पास नहीं है? कितनी दफा लेगा तू भाई? जो घर पे भूल गया है उसको नहीं मिल रहा? यहां पे सबके पास है? अच्छा भाई पहली अप्रैल 2018 से 31 मार्च 2019 दिलावर। अबे तू क्यों समझा रहे? मैं समझाऊंगा ना। ओ भाई मुझसे पूछो बताओ। पहली अप्रैल 2018 से 31 मार्च 2019 कौन सा टैक्स ईयर है? स्पेशल टैक्स ईयर तो है, उसके बाद भी नाम भी तो होगा कुछ का। 19 सोच ले, दो पहले ही दो 19 हो गए, अब तू सोच ले 19 है। ठीक है भाई ठीक है। पहली मई 2018 से 30 अप्रैल 2019 ये वाला भाई बताएगा। आप नाम क्या बेटा आपका? जीरक। जीरक नाम है, पूरा नाम बोलो। जीरक पूरा जीरक शान ऐसे शेडी। जीरक का मतलब पता है? जहीन। चलो जबरदस्त। डी वाला बताओ। स्पेशल टैक्स है। वेरी गुड। और उसके बाद आप बता दो क्या आखिरी वाला? हाँ वेरी गुड। नॉर्मल टैक्स है 2019। ये तो आसान आसान थे, अभी तो मुश्किल मुश्किल सवाल आएंगे। ट्रांजिशनल वाले की ट्रीटमेंट कैसे होती है सुन लो। देखो जिस तरह नॉर्मल टैक्स का रिटर्न फाइल होता है, जिस तरह स्पेशल टैक्स का रिटर्न फाइल होगा, उसी तरह ट्रांजिशनल टैक्स ईयर चूंकि एक अलग से क्या बन गया, अलग से क्या बन गया, एक पीरियड अलग बन गया ना, एक टैक्स ईयर अलग बन गया ट्रांजिशनल टैक्स ईयर। तो जब आप रिटर्न फाइल करते हैं तो रिटर्न फाइल करने के लिए जैसे आप फॉर्म खोलने के लिए क्लिक करते हैं तो वो ऑप्शन देता है कि आपको नॉर्मल टैक्स ईयर का रिटर्न खोलना है, स्पेशल टैक्स ईयर का खोलना है या ट्रांजिशनल टैक्स ईयर का खोलना है। तो फिर आप ट्रांजिशनल टैक्स ईयर का अलग से रिटर्न खोलेंगे और उस ट्रांजिशनल पीरियड की इनकम और एक्सपेंसेस को उसमें मेंशन करेंगे और उसका टैक्स लगेगा। कोई ऐसा ना करे, देखो ये इसलिए बनाया गया है, कोई ऐसा ना करे कि इस पीरियड को भूल जाए और इसकी इनकम पे टैक्स ना दे, ये तो टैक्स वाले का नुकसान हो गया ना भाई। टैक्स वाला बोल रहे भाई ये यतीम पीरियड भले है लेकिन ये है हमारी नजरों में, इसके टैक्स से तुम बच ना पाओगे। एक दो महीने का, एक महीने का हो तब भी इनकम तो कमाई है ना उसमें जी। ये मैंने आपको बता दिया कि जब आप इसका नाम रखोगे
इसका नाम बताएगा कि कौन सा फाइनेंस एक्ट लगेगा। अगर ट्रांजिशनल टैक्स ईयर 2024 आपने लिखा है तो फाइनेंस एक्ट कौन सा लगेगा? फाइनेंस एक्ट 2023। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ रहे हैं बेटा। चलो अब अगर किसी के दिल में कोई सवाल है तो मुझसे जरूर क्लास के बाद पूछ ले। ठीक है, रेजिडेंशियल स्टेटस। अब हम बड़ा इंटरेस्टिंग डिस्कशन स्टार्ट करने वाले हैं, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत प्रैक्टिकल, बहुत मजेदार। अच्छा, कितने बच्चे ऐसे हैं कि जिन्होंने अभी तक टैक्स का रजिस्टर नहीं बनाया है? दीदार कराएं जरा मुझे अपना। जिन्होंने टैक्स का सेपरेट रजिस्टर अभी तक नहीं बनाया, अब ये भी तुम दिलावर से पूछोगे बनाया या नहीं बनाया? तुम दोनों अगली क्लास से इधर बैठोगे आगे मेरे सामने। किसने रजिस्टर नहीं बनाया? किसके पास कैलकुलेटर नहीं है? कैलकुलेटर खरीद ले मेरे बच्चे, खरीद लो, खरीद लो। कौन पेंसिल से काम कर रहा है? तो ये चीजें बेसिक प्रोटोकॉल है, ये आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा। ये मैं आपके अच्छे के लिए आपको याद दिलाता हूँ, ठीक है? इसमें मेरा कोई फायदा नहीं, इसमें सिर्फ आपका फायदा है। रजिस्टर पे काम होगा, ठीक है? अच्छा, फिर मैं इसलिए कह रहा हूँ रजिस्टर पे काम होगा क्योंकि जब मैं होमवर्क देता हूँ बच्चों को, कहता हूँ जरा दिखाओ आपने होमवर्क किया है, सर वो दूसरे रजिस्टर में है, वो घर पे रह गया है। तो टैक्स का दूसरा रजिस्टर तो होगा ही नहीं, एक ही रजिस्टर होगा। टैक्स की छींक भी आएगी तो उसी रजिस्टर में आएगी, जो काम होगा क्लास वर्क होगा उसी रजिस्टर में होगा, होमवर्क होगा उसी रजिस्टर में होगा। मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मुझे इसका बड़ा फायदा हुआ पर्सनली। आज भी अगर मैं अपने सीए फाइनल की क्लासेस का रजिस्टर उठाता हूँ, मिसाल के तौर पर मैं बीएफडी का रजिस्टर उठाता हूँ, बीएफडी सर खलील से ही पढ़ा था मैंने और केएनएस से ही पढ़ा था और अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट अटेम्प्ट भी पास हुआ था मेरा। एंड बीएफडी इज कंसिडर्ड टू बी द टफेस्ट सब्जेक्ट ऑफ सीए। बीएफडी बिजनेस फाइनेंस डिसीशन इज कंसिडर्ड टू बी द टफेस्ट सब्जेक्ट ऑफ सीए। और ये वो सब्जेक्ट था कि हमारी क्लास के अंदर दो अंकल आते थे उस क्लास को अटेंड करने के लिए, यानी जिनके पोते पोतियाँ होंगे और वो बी एफ डी का पेपर पढ़ने के लिए आते थे हमारी क्लास के अंदर। मैं ये वाहिद सब्जेक्ट था जिसमें मैंने देखा है। और उन अंकल की 25-25 अटेम्प्ट तो हो चुकी थी उससे पहले, 25-25 अटेम्प्ट तो हो चुकी थी बी एफ डी की उससे पहले। चाहिए अच्छा, फिर मुझे लगा ये तो अजीब ही लोग हैं, लेकिन आज when I look back to my friend circle जो मेरे साथ सीए कर रहे थे, तो आज भी कुछ ऐसे नाम है मेरे जहन में, ऐसे नाम है मेरे सामने कि जो उस वक्त से लेकर अब तक कोई एक पेपर उनका अटका हुआ है एंड दे आर गिविंग दैट पेपर एंड इज स्टिल नॉट पास्ड। इसका मतलब क्या होगा? 2012-13 से अगर एक बंदा पेपर दे रहा है, आई क्वालिफाइड बैक इन 2013, क्योंकि 2012-13 से कोई बंदा पेपर दे रहा है उसको 20 अटेम्प्ट हो गए होंगे, तो 10 साल मल्टीप्लाई बाय 2 कर लो ना, 20-22 अटेम्प्ट तो उसके हो गए होंगे, हाँ है ना? अच्छा, लेकिन मैं एक और बात बताऊं तुमको, ये इसलिए नहीं होता कि पेपर बहुत मुश्किल है, इसका सिर्फ ये रीज़न नहीं होता। अगर किसी को किसी पेपर में 25 अटेम्प्ट लग गए ना, उसका रीज़न ये नहीं होता सिर्फ कि वो पेपर बहुत मुश्किल है। बिकॉज व्हेन आई लुक बैक टू दोज फ्रेंड्स जो मेरे साथ सीए कर रहे थे और आज उनका एक पेपर रुका हुआ है और आज 10 साल से एक ही पेपर रुका हुआ है, मेरे सीनियर्स मेरे कुछ ऐसे हैं कि जिनका दो पेपर रुके हुए हैं और वो आज तक रुके हुए हैं, उसके पीछे रीज़न क्या है? उसके पीछे रीज़न ये, दे आर ऑल एट वेरी
रिप्यूटेड पोजीशंस इन द रिप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशंस, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अच्छी जगह जॉब कर रहे हैं, अच्छे पोजीशन के ऊपर बैठे हुए हैं। तो जब आप फिर एक पोजीशन अटेन कर लेते हो, आपको पैसे माल मिलना शुरू हो जाता है ना, माल, आपकी सैलरी लग गई। अब मिसाल के तौर पर आपकी शादी हो गई, अब फैमिली हो गई, बच्चे हो गए, पैसे आ रहे हैं आपके पास, जॉब आपकी सेट है, अब एक पेपर रुका हुआ है। नाउ दैट पेपर इज नॉट योर प्रायोरिटी बेसिकली। और जब वो पेपर आपकी प्रायोरिटी नहीं होती है तो आप उसको पढ़ नहीं पाते हो, आप ध्यान नहीं दे पाते हो। बात समझ आ रही है? यानी कि ये पेपर निकालने का सबसे बेस्ट टाइम ये है कि व्हेन यू आर इन योर एकेडमिक्स, व्हेन यू आर लीडिंग योर एकेडमिक लाइफ। मतलब बाद में फैमिली के साथ पढ़ाई को मैनेज करना, इट गेट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट, वेरी वेरी डिफिकल्ट। जॉब के साथ पढ़ाई को मैनेज करना, अब जॉब चल रही है तो छुट्टियां तो नहीं देगा एम्प्लॉयर तो पेपर के लिए, पढ़ने की छुट्टियां तो नहीं देगा, क्या ख्याल है? तो बोलेगा भाई जॉब कर, काम कर, पैसे दे रहे हैं तेरे को 2 लाख रुपए, 3 लाख रुपए, 4 लाख रुपए पैसे दे रहे हैं तेरे को, काम कर। और घर जाएगा, बच्चे पढ़ने नहीं देंगे, मैं घर जाता हूँ ना, कुछ भी नहीं कर पाता, छोटा बेटा पापा पापा करके आ जाता है, कुछ करने नहीं देता वो, अब घर पे कुछ पढ़ ही नहीं सकते। अब मैं क्या करता हूँ, मैं ऑफिस से ही लेट आता हूँ, जो काम करना है वो मैं ऑफिस में बैठ के करता हूँ ताकि घर पर सुकून हो, क्योंकि यू कैन नॉट डू यार, बहुत सारे फैक्टर्स लगे हुए होते हैं। तो अब इसीलिए मैं कहता हूँ पेपर को टाइम पे पास कर लो। देखो पेपर रुकने से शायद उनकी सैलरी नहीं रुक रही है, वो बहुत अच्छा कमा रहे हैं, लेकिन एक क्वालिफिकेशन की कसक और दर्द जो है ना, वो आप उनसे पूछो, दे आर डेस्परेट फॉर इट यार, दे आर डेस्परेट फॉर इट। वो बोलते हैं यार क्वालिफिकेशन मिल जाए हमको कुछ भी करके, इतने बेताब है वो, सब कुछ मिलने के बाद भी दिल के अंदर, देखो इंसान के पास ना जो चीज़ नहीं होती उसको सबसे ज़्यादा वही चीज़ चाहिए होती है। ये अल्लाह का कानून है, ये इंसान को अल्लाह ने ऐसे बनाया है, जो चीज़ नहीं होगी ना उसके पास उसको उसी की चाहत होगी। वक्त मत ज़ाया करो अपना, ठीक है, बिल्कुल वक्त मत ज़ाया करना, ये वक्त बहुत कीमती है, दिस इज़ द प्राइम टाइम, ये आपकी जिंदगी का, आपकी पढ़ाई का प्राइम टाइम है। ये प्राइम टाइम निकल गया ना, देखो पेपर तो 2, 4, 10, 15, 20 साल बाद भी पास हो जाएगा, लेकिन वक्त बहुत ज़ाया हो जाएगा। आ जाओगे रेजिडेंशियल स्टेटस, रेजिडेंशियल स्टेटस किसको बोलते हैं? हम किसी भी चीज़ को समझने के लिए ना सादा उसूल बनाते हैं, उसको हमने आसानी लेके चलना है, मुश्किल नहीं करना किसी भी चीज़ को, रेजिडेंशियल स्टेटस। तो मैं अब आपको समझाने लगा हूँ क्या रेजिडेंशियल स्टेटस। सर मैरिटल स्टेटस तो हमने सुना था, रेजिडेंशियल स्टेटस नहीं सुना हमने, वो टैक्स में सुनोगे ना यार, रेजिडेंशियल स्टेटस। रेजिडेंशियल स्टेटस हमें पर्सन की रिस्पेक्ट से पढ़ना है, और पर्सन कितने? इंडिविजुअल, एओपी और कंपनी। तो हमने रेजिडेंशियल स्टेटस इसका भी पढ़ना है, फिर इसका पढ़ना है, फिर इसका पढ़ना है, इन तीनों का पढ़ना है रेजिडेंशियल स्टेटस। सर रेजिडेंशियल स्टेटस पढ़ने के बाद हम क्या पता करने के काबिल हो जाएंगे? हम ये पता करने के काबिल हो जाएंगे कि ये लोग कब रेजिडेंट होंगे और कब नॉन रेजिडेंट होंगे। सर ये पता करने के बाद हम क्या उखाड़ लेंगे, हम क्या कर लेंगे? मैंने कहा पहले पता करने के काबिल हो जाएं, फिर ये भी देख लेंगे कि पता करने के बाद क्या होगा। सब अभी से बता दूंगा तो फिर फायदा क्या है, आहिस्ता आहिस्ता चलेगी ना गाड़ी। तो पहले हम ये पता करेंगे कि कब ये रेजिडेंट होंगे और कब ये नॉन रेजिडेंट होंगे, फिर मैं ये बताऊंगा कि इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, ये जो हमने पता लगाया है ये क्यों जरूरी है, कितना जरूरी है ये, और इससे हम अचीव क्या करने वाले हैं। ठीक है, तो पहले हम सिर्फ क्राइटेरिया पे फोकस करेंगे, पहले किस पे फोकस करेंगे? क्राइटेरिया पे, फिर हम देखेंगे कि इससे हुआ क्या।
आसानी के लिए अभी आप लोगों के लिए रेजिडेंशियल, क्या ये लफ्ज हम आम जिंदगी में यूज करते हैं? बिल्कुल करते हैं सर। आप कहाँ के रेजिडेंट हैं भाई? मैं, कोई कहता है मैं कराची का रेजिडेंट हूँ, आई एम पाकिस्तान रेजिडेंट। कोई अपने शहर के हिसाब से बताता है कि मैं कराची का रेजिडेंट हूँ। कोई अपने एरिया के हिसाब से बता रहा होता है मैं तारिक रोड का रेजिडेंट हूँ। इसका मतलब सर कि ये जो रेजिडेंशियल या जो रेजिडेंट का कॉन्सेप्ट है, दिस इज बेसिकली डिपिक्टिंग योर बिलोंगिंग। आइदर दिस इज शोइंग योर बिलोंगिंग टू अ स्पेसिफिक कंट्री, टू अ स्पेसिफिक सिटी, टू अ स्पेसिफिक लोकेशन, लेकिन ये आपके ताल्लुक का इजहार कर रही है। रेजिडेंशियल स्टेटस बेसिकली आपकी बिलोंगिंग शो कर रही है, बिलोंगिंग शो कर रही है, हाँ या ना? यहां पर हम रेजिडेंशियल स्टेटस किस रिस्पेक्ट से पढ़ेंगे? कंट्री रिस्पेक्ट से। रेजिडेंट इन पाकिस्तान फॉर टैक्स पर्पजेस, फॉर टैक्स पर्पजेस। यहां पर जो कनेक्शन एस्टेब्लिश कर रहे होंगे वो किस पर्पज के लिए कर रहे होंगे? फॉर टैक्स पर्पजेस, फॉर टैक्स पर्पजेस। बात समझ आ रही है? तो आओ पहले कनेक्शन एस्टेब्लिश करते हैं, फिर देखते हैं कि टैक्स का इसमें क्या अमल दखल है। सबसे पहले जो हम अपना रेजिडेंशियल स्टेटस एस्टेब्लिश करेंगे वो होगा किसका? इंडिविजुअल का। किसका? इंडिविजुअल का। इंडिविजुअल के रेजिडेंशियल स्टेटस में इस फाइनेंस एक्ट में आया है चेंज। इसीलिए जो बच्चे मुझसे मिलते हैं और कहते हैं कि सर आपका हम पुराने वाले अटेम्प्ट का लेक्चर का एक्सेस ले लें, मेरे पास कुछ खवातीन आई थी, सर वो आपके पुराने वाले लेक्चर्स का एक्सेस हम ले लें, पढ़ना शुरू कर दें। मैंने कहा बेटा पढ़ना तो आप शुरू कर देंगी, लेकिन बीच में जगह जगह छोटी छोटी चेंजेस हैं और वो पुराने लेक्चर्स में रिफ्लेक्ट नहीं कर रही होंगी। आप लोग पुरानी चीज़ पढ़ लेंगे, वो दिमाग में चिपक जाएगी, जबकि एग्जामिनर फोकस करता है चेंजेस को। और पहली चेंज इस पहले ही हैंडआउट के अंदर मौजूद है, विच इज रेजिडेंशियल स्टेटस ऑफ इंडिविजुअल। रेजिडेंशियल स्टेटस ऑफ इंडिविजुअल, इसमें चेंज आया है इस फाइनेंस एक्ट में। फाइनेंस एक्ट 2022 में चेंज आया है, चेंज आया है, ठीक है। अच्छा पहले क्या था अब क्या है ये मुझे बताने की जरूरत ही नहीं है, मैं वो बताऊंगा जो अभी है। पहले क्या था इससे तुम्हारा क्या लेना देना? कुछ चेंजेस ऐसी होती हैं जिसमें मैं बताता हूं, पहले ये था फिर ये था फिर ये हुआ, लेकिन वो आप लोगों के लिए अभी बताने की जरूरत नहीं है मुझे। वो बच्चे होते हैं जो पुराने रिफ्रेशर के स्टूडेंट्स होते हैं, रिफ्रेशर के स्टूडेंट्स के लिए फिर मैं बाद में कंपैरिजन ड्रॉ करता हूं, पहले ये था अब ये हो गया भाई। तो चूंकि आपको तो पढ़ना ही यही है तो आपके लिए टेंशन ही नहीं है, आओ उसको पढ़ते हैं। रेजिडेंशियल स्टेटस फॉर टैक्स पर्पस, इसको भी अंडरलाइन करो, टैक्स पर्पस को अंडरलाइन करो, टैक्स पर्पस को अंडरलाइन करो। रेजिडेंशियल स्टेटस फॉर टैक्स पर्पस हैज नथिंग टू डू विद द नेशनैलिटी और डोमिसाइल फॉर एन इंडिविजुअल। यानी कि सर ये जो रेजिडेंशियल स्टेटस है टैक्स की दुनिया का, इसका नेशनैलिटी से कोई ताल्लुक नहीं है, इसका डोमिसाइल से कोई ताल्लुक नहीं है। इसका मतलब कि अगर कोई चाइनीज नेशनल है, कोई चाइनीज नेशनल है, तो क्या वो टैक्स पर्पसेस के लिए रेजिडेंट हो सकता है? हो सकता है। और सर कोई पाकिस्तान नेशनल है, क्या वो टैक्स पर्पसेस के लिए नॉन रेजिडेंट हो सकता है? हो सकता है। ये किस पे डिपेंड करेगा? द रेजिडेंशियल स्टेटस is based on number of days of physical presence in Pakistan during a tax year. ये बहुत important line है, बहुत ज़्यादा important line है। Sir, हमने physical presence देखनी होगी कि कोई बंदा during a tax year उसकी physical presence कितनी है, ये बहुत important है। देखो मैं कहूँ मुझे physical presence देखनी है, आप कहोगे सर पूरे कैलेंडर ईयर में देखनी है या टैक्स ईयर में देखनी है? तो मैं कहूंगा भैया ये रेजिडेंशियल पर्पस है ही टैक्स ईयर के लिए निकाल रहे हैं ना हम, तो क्या देखेंगे हम? टैक्स ईयर के हिसाब से देखेंगे। एग्जामिनर ने जितने भी सवाल दिए हैं ना कंफ्यूज करने के लिए, वो इसीलिए दिए हैं ताकि बच्चे गलत करें, और हम करेंगे और आपको दिखाऊंगा बच्चे करेंगे गलत, बच्चे करेंगे गलत। तो हमें रेजिडेंशियल स्टेटस निकालना है फॉर अ टैक्स ईयर।
हम ये देखना चाहते हैं कि इस टैक्स ईयर में मिस्टर ए रेजिडेंट है या नहीं, टैक्स ईयर 2024 में मिस्टर बी रेजिडेंट है या नहीं है, टैक्स ईयर 2021 में मिस्टर सी रेजिडेंट है या नहीं है, टैक्स ईयर के हिसाब से निकालेंगे। और किस तरह निकालेंगे, फिजिकल प्रेजेंस, कि सर उसके साल में कितने दिन वो फिजिकली प्रेजेंट है, बेस्ड ऑन नंबर ऑफ डेज ऑफ फिजिकल प्रेजेंस इन पाकिस्तान ड्यूरिंग अ टैक्स ईयर। देयरफॉर अ फॉरेनर मे बी अ रेजिडेंट पर्सन, कोई फॉरेनर भी रेजिडेंट बन सकता है, एंड अ पाकिस्तानी नेशनल मे बी अ नॉन रेजिडेंट फॉर टैक्स पर्पसेस। अ पर्सन मे बी रेजिडेंट इन अ टैक्स ईयर एंड नॉन रेजिडेंट इन नेक्स्ट टैक्स ईयर। ऐसा भी हो सकता है कि कोई बंदा टैक्स ईयर 2022 में रेजिडेंट हो और टैक्स ईयर 2023 में नॉन रेजिडेंट हो, ऐसा हो सकता है। बात समझ आ रही है, क्योंकि ये किस पे डिपेंड करेगा, नंबर ऑफ डेज ऑफ फिजिकल प्रेजेंस पे। जब कम हो जाएंगे तो रेजिडेंट नहीं रहेगा, जब ज्यादा होंगे तो रेजिडेंट होगा। आओ जरा आप एक्चुअल क्राइटेरिया देखते हैं। फिजिकल स्टे इन अ टैक्स ईयर इन पाकिस्तान, ये बात याद रहे कि अभी जो हम बात कर रहे हैं वो किसके लिए बात कर रहे हैं, किसके लिए बात कर रहे हैं, अभी हम इंडिविजुअल का देख रहे हैं, ठीक है। अगर उसके डेज 0 to 182 डेज हैं तो वो क्या होगा, नॉन रेजिडेंट। लेकिन सर अगर उसके फिजिकल डेज पाकिस्तान में ड्यूरिंग अ टैक्स ईयर 183 और मोर डेज हो जाते हैं, इक्वल और मोर देन 50% ऑफ डेज इन अ ईयर, इक्वल और मोर देन 50% ऑफ डेज इन अ ईयर, यानी कि 183 और मोर, ठीक है। क्योंकि देखा जाए तो साल के कितने दिन होते हैं भाई, सर डेज इन अ ईयर 365, और 365 में से मैं कहूं 183 तो ये 50% से ज्यादा हो गया, तो किसी के 183 और मोर डेज पाकिस्तान में है तो वो क्या बन जाएगा, रेजिडेंट बन जाएगा, ठीक है बच्चों। अच्छा भाई आगे बढ़ते हैं, क्राइटेरिया नंबर सी ये ऐड हुआ है इस दफा, और एक बात मैं आपको बता दूं, अभी बता रहा हूं बार बार रिपीट ना भी करूं तो अभी एक दफा बता दूं तो भी काफी है। जिधर जिधर चेंज आया है फाइनेंस एक्ट में, जिधर जिधर चेंज आया है आपके पेपर के लिए, वो ऑटोमेटिकली हॉट इंपॉर्टेंट बन गया है, ये मैं आपको बताता चलूं। सैलरी के अंदर जिस अटेम्प्ट में चेंज आया था उसकी वेरी नेक्स्ट अटेम्प्ट में एग्जामिनर ने पूछ लिया था, वेरी नेक्स्ट अटेम्प्ट में पूछ लिया था एग्जामिनर। मैं आपको अभी से बता रहा हूं छोटी छोटी चेंज बहुत जगह पर है, कैपिटल गेन में बहुत चेंजेस हैं, आएगा कैपिटल गेन देखेंगे आप, चेंजेस हैं। जहां जहां चेंजेस आई हैं वो चीज आपके लिए ऑटोमेटिकली क्या बन गई है, हॉट इंपॉर्टेंट बन गई है। मैं हाईलाइट कर दूंगा, मैं सिर्फ ये हाईलाइट कर दूंगा ये इस दफा चेंज है। अब उस पर स्पेसिफिक फोकस ये आपके जहन में होना चाहिए कि इसके चांसेस बाकी के मुकाबले में थोड़े ज्यादा हैं, सही है। अच्छा ये क्राइटेरिया इस दफा इंट्रोड्यूस हुआ है, यानी कि ये हम पहली दफा पढ़ रहे हैं, यानी कि ये क्राइटेरिया हमने आज से पहले कभी किसी सेशन में किसी क्लास में किसी लेक्चर में नहीं पढ़ा, ये नया है, क्योंकि आपकी अटेम्प्ट में फाइनेंस एक्ट 2022 एप्लीकेबल है, क्योंकि आप लोग टैक्स ईयर 2023 में सांस ले रहे हैं तो आपके लिए एप्लीकेबल कौन सा है, फाइनेंस एक्ट 2022। दो अटेम्प्ट में एक फाइनेंस एक्ट चलता है, यानी कि ये जो फाइनेंस एक्ट 2022 है ये आपकी अटेम्प्ट में चलेगा और उससे अगली अटेम्प्ट में चलेगा जो आपकी नहीं होगी इंशाल्लाह, ठीक है। Being a citizen of Pakistan, सुनना जरा गौर से, देखो ये नई चीजें से सुनना जरा। Being a citizen of Pakistan, यानी कि ये वाला क्राइटेरिया किस पर एप्लीकेबल है, ये वाला क्राइटेरिया किस पर एप्लीकेबल है, अंडरलाइन कर लो जल्दी से, सिटीजन को अंडरलाइन कर लो जल्दी से। यानी कि सर ये वाला क्राइटेरिया चाइनीज के लिए नहीं है, जर्मन भाई के लिए नहीं है, ये सिर्फ किसके लिए, सिटीजन ऑफ पाकिस्तान जिसके पास ग्रीन पासपोर्ट है, ठीक है, सिटीजन है जो पाकिस्तान का बाशिंदा है, सिटीजन है।
being a citizen of Pakistan, is not present in any other country for more than 182 days during the tax year, or who is not a resident taxpayer of any other country. क्या मतलब है इसका? आप बोलो बेटा। जी बेटा, बिल्कुल यही बात है, यही बात है बेटा। अगर कोई बंदा सिटीजन है, सबसे पहले कोई बंदा सिटीजन है, सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे? पाकिस्तान में फिजिकल डेज कितने हैं उसके। हमने कहा सर सबसे पहले ये चेक कर लें आपके डेज, फिजिकल प्रेजेंस के डेज कितने हैं। हमने कहा उसके फिजिकल प्रेजेंस के डेज हैं मिसाल के तौर पर 180। क्या ये इस क्राइटेरिया की वजह से रेजिडेंट बना? इस क्राइटेरिया की वजह से ही रेजिडेंट नहीं बना। उसके बाद और का वर्ड आया। अगला क्राइटेरिया चेक करते हैं। अगला क्राइटेरिया, बीइंग अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान इज नॉट प्रेजेंट इन एनी अदर कंट्री फॉर मोर देन 182 डेज ड्यूरिंग द टैक्स ईयर। सर और किसी कंट्री के अंदर क्या ये 182 डेज से ज्यादा रहा? फिर से रिपीट कर रहा हूं, being a citizen of Pakistan is not present in any other country for more than 182 days, yani ke 183 isko underline karo, for more than 182 days isko underline kar lo, aur bracket mein likh lo 183 और मोर, अंडरलाइन कर लो और ब्रैकेट में साथ में ये भी लिख लो 183 और मोर इज नॉट प्रेजेंट इन एनी अदर कंट्री फॉर 183 और मोर डेज। तो हमने कहा सर क्या ये किसी कंट्री में 183 और मोर डेज रहा? तो हमने कहा सर ये मिसाल के तौर पर यूके में इसने 182 डेज गुजारे हैं, यूके में 182 डेज गुजारे हैं। अच्छा इसका मतलब सर, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है सुनना जरा, इसका मतलब क्या है सर? यूके में 182 डेज गुजारे, 183 डेज तो नहीं गुजारे। तो हमने कहा सर ये इस वजह से क्या बन सकता है? कहां पे? सुनते रहो Being a citizen of Pakistan is not present in any other country, not present in any other country for more than 182 days. Any other country. Specific country. देखो specific country की बात हो रही है, in any other country, किसी एक specific country की बात हो रही है। हाँ any one other country, सही है? During the tax year, or who is not a resident taxpayer of any other country. लेकिन मिसाल के तौर पर सुनना जरा सर, UK में 182 days अगर मिसाल के तौर पर UK में 182 days resident बना दे, और हमने कहा सर ये UK का क्या है? ये UK का क्या बन गया है? Resident बन गया है। तो अब बताओ क्या ये पाकिस्तान का बनेगा? हमने कहा सर अब ये नॉन रेजिडेंट बन जाएगा, अब ये रेजिडेंट नहीं रहेगा। क्या ये बात समझ आ गई? क्या ये बात समझ आती है? फिर से रिपीट कर रहा हूं, सुनना जरा।
बीइंग अ सिटीजन, इसके दो तीन मुख्तलिफ केसेस देखेंगे हम, टेंशन नहीं लेनी। तो आपके दिमाग में जो बात आ रही है ना, वो उन मुख्तलिफ केसेस के अंदर कहीं ना कहीं जरूर समा जाएगा, टेंशन नहीं लेनी है। क्लियर है? थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है ये, बट इट नीड्स टू बी अंडरस्टूड प्रॉपरली। फिर से, बीइंग अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, बीइंग अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान इज नॉट प्रेजेंट इन एनी अदर कंट्री फॉर मोर देन 182 डेज। किसी और कंट्री के अंदर अगर आप 182 डेज से ज्यादा नहीं रहे तो कहां रेजिडेंट बन जाओगे? पाकिस्तान में। और अब चूंकि देखो ये एक ही क्राइटेरिया में दोनों बात लिखी हुई है, और है एंड नहीं है, लेकिन ये सिंगल क्राइटेरिया है, यानी कि अगर आप किसी और कंट्री के अंदर रेजिडेंट हो गए हो तो अब यहां पे रेजिडेंट नहीं होंगे। बात समझ आ रही है? Being a citizen of Pakistan is not present in any other country for more than 182 days during a tax year, or who is not a resident taxpayer of any other country. ठीक है? यानी कि अगर आप किसी और कंट्री के रेजिडेंट टैक्सपेयर हो गए हो, अगर किसी और कंट्री में आप रेजिडेंट हो गए हो तो फिर यहां पर रेजिडेंट नहीं होंगे। अच्छा सर, लेकिन अगर ऐसा हो सुनना जरा, अगर ऐसा हो कि सर यहां पे रेजिडेंट हो गया है और मिसाल के तौर पर यूके में 90 डेज पर रेजिडेंट हो जाते हैं, मिसाल दे रहा हूं मैं, मुझे एग्जैक्टली कंफर्म नहीं है, कंफर्म करना पड़ेगा कितने दिन में होते हैं, क्या क्राइटेरिया चल रहा है। मिसाल के तौर पर यूके में 90 डेज पे रेजिडेंट हो जाते हैं और पाकिस्तान में कितने दिन गुजार लिए इसने? 183 डेज। तो अब ये पाकिस्तान में क्या हो जाएगा? ये पाकिस्तान में भी रेजिडेंट हो जाएगा, ये यूके में भी रेजिडेंट हो जाएगा। फिर सुनना जरा, अगर इसके पाकिस्तान में 183 से ज्यादा डेज हो गए, अगर इसके पाकिस्तान में 183 से ज्यादा डेज हो गए तो ये पाकिस्तान में तो रेजिडेंट हो ही गया। अब ये किसी और कंट्री में भी रेजिडेंट होता फिरे हमारी बला से। यानी कि सर क्या ऐसा हो सकता है कि पाकिस्तान भी रेजिडेंट हो और यूके भी रेजिडेंट हो? हाँ, हो सकता है, कोई टेंशन की बात नहीं, हो सकता है। लेकिन 183 डेज वाले क्राइटेरिया से रेजिडेंट नहीं हुआ, 183 डेज वाले क्राइटेरिया से रेजिडेंट नहीं हुआ। अब हम इसको जबरदस्ती रेजिडेंट बना रहे हैं, कैसे? एक नया क्राइटेरिया आया जो इसको क्या बना रहा है? जबरदस्ती रेजिडेंट बना रहा है। तो हमने कहा भाई तू किसी और मुल्क का रेजिडेंट नहीं है, तू किसी और मुल्क का रेजिडेंट नहीं है तो कहां का बन गया तू? पाकिस्तान का बन गया। किसी और मुल्क का रेजिडेंट नहीं है तो तू कहां का बन गया? पाकिस्तान का बन गया। ठीक हो गई बात? बीइंग अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान इज नॉट प्रेजेंट इन एनी कंट्री फॉर मोर देन 182 डेज ड्यूरिंग द टैक्स ईयर, और हु इज नॉट अ रेजिडेंट टैक्स पेयर ऑफ एनी अदर कंट्री। या जो किसी और कंट्री का टैक्स पेयर नहीं है, वो किसी और कंट्री का रेजिडेंट नहीं है, किसी और कंट्री का रेजिडेंट अगर नहीं है तो फिर वो पाकिस्तान का ऑटोमेटिक रेजिडेंट बन गया। अब हम इसके मुख्तलिफ केसेस देखते हैं। एक सेकंड, कुछ केसेस देखते हैं फिर मैं आपके सवाल का जवाब देता हूं। अच्छा, पिक्चर ले ली, ले लो। चलो, मैंने उसमें लेकिन कुछ चेंज किया, ये मैंने पहले लिखा था, अभी सुन लेना जरा, ये बात भी सुन लो। अभी ICAP का जो रिवाइज स्टडी टेक्स्ट है वो अवेलेबल नहीं हुआ है, मेरा ख्याल है, जो मैंने लास्ट देखा था तो मुझे तो नजर नहीं आया था पोर्टल पे। ICAP का जो रिवाइज स्टडी टेक्स्ट है, जो ICAP की जो रिवाइज स्टडी मैनुअल है लेटेस्ट टैक्स ईयर की, वो अभी अपलोड नहीं हुई है। ठीक है, वो अपलोड हो जाएगी। अच्छा, अब जब कोई भी लॉ में चेंज आता है
तो बेसिकली हो सकता है, और ऐसी कई जगहें हैं जहाँ पर स्टडी टैक्स के अंदर कुछ बात और लिखी हुई है, या कुछ एग्जाम्पल और दी हुई है, या कुछ और व्यू लिया गया है, ठीक है। तो मैं आपको अभी वो बताऊंगा जो एक वाइडली एक्सेप्टेड व्यू है इसका, उसके हिसाब से हम इसको डिस्कस करेंगे। फिर अगर आईकैप की स्टडी टैक्स के अंदर कोई ऐसी चीज़ एडिशनल आती है कि वो कोई ऐसी एग्जाम्पल है जो हमारी बात से कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है, तो फिर हम उसको कंसिडर कर लेंगे कि वो क्या चीज़ कंसिडर हो रही है उसके अंदर, ठीक है। क्योंकि हम कोशिश ये करेंगे कि फिर एग्जाम पर्सपेक्टिव के लिए क्या फॉलो किया जाए, आईकैप की एग्जाम्पल को फॉलो किया जाए, ठीक है। लेकिन इस चेंज से जो मतलब निकलता है वो क्या निकलता है मैं आपको बता रहा हूं। एग्जाम्पल नंबर वन, बींग अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, सॉरी मिस्टर ए है, पाकिस्तान में है इसके 170 डेज, पाकिस्तान के हैं इसमें 170 डेज। अच्छा भाई, यूएस में गुजारे इसने 60 डेज, यूके में गुजारे 84 डेज, और कितने बच गए 365 में, कितने बच गए जरा करो, 51 बच गए। तो हमने कहा इसने यूएई में गुजार लिए कितने दिन, 51 डेज, 170, 60, 84, 51, टोटल मिला के कितने बन गए 365। पहले क्राइटेरिया की वजह से 170 डेज, पाकिस्तान में क्या रेजिडेंट होगा ये, ने कहा ये नॉन रेजिडेंट नहीं है सर, इस क्राइटेरिया की वजह से तो नहीं हुआ, 183 डेज तो नहीं हो रहे। बींग अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान इज नॉट प्रेजेंट इन एनी अदर कंट्री फॉर मोर देन 182 डेज ड्यूरिंग द टैक्स ईयर। और हमने कहा सर क्या ये 182 डेज किसी और कंट्री में हो रहे हैं, नहीं हो रहे। तो हमने कहा ये जो दूसरा क्राइटेरिया है ना उसकी वजह से इसको हमें रेजिडेंट करने का दिल चाह रहा है, यानी कि अगर ये इस वजह से रेजिडेंट हो जाता, अगर ये इस वजह से रेजिडेंट हो जाता तो हम दूसरा क्राइटेरिया नहीं देखते। आर यू गेटिंग दिस? अगर 183 डेज वाले की वजह से ही रेजिडेंट हो जाता तो हम तो दूसरा क्राइटेरिया देखते ही नहीं, हम कहते भाई ये रेजिडेंट है। लेकिन ये 183 डेज वाली की वजह से रेजिडेंट नहीं हो पाया तो फिर हम दूसरे क्राइटेरिया पर आए, तो दूसरे क्राइटेरिया की वजह से ये रेजिडेंट हो गया। तीसरी चीज देखी हमने, और हु इज नॉट अ रेजिडेंट टैक्स पेयर ऑफ एनी अदर कंट्री, नॉट अ रेजिडेंट टैक्स पेयर। अच्छा, अब रीड करने वाला इसका एक मतलब ये निकाल सकता है, क्या निकाल सकता है कि भाई और किसी कंट्री में 182 डेज से ज्यादा नहीं है तो भी रेजिडेंट। और अगर मिसाल के तौर पर इस वजह से रेजिडेंट हो गया, अब मिसाल के तौर पर यूके के अंदर अगर ये रेजिडेंट बन जाता है, यूके रेजिडेंट, अगर ये यूके में रेजिडेंट बन जाता है, ठीक है, तो इसका जो एक स्ट्रॉन्ग व्यू है वो ये है कि अब अगर ये यूके का रेजिडेंट हो गया है तो अब हम इसको रेजिडेंट नहीं करेंगे। आर यू गेटिंग दिस? एक इसका ये स्ट्रॉन्ग व्यू बनता है, एक इसका वीक व्यू ये भी बन सकता है, मैं मना नहीं कर रहा, देखो लॉ है ना, लॉ है। एक इसका वीक व्यू ये भी बन सकता है कि हमने कहा सर मिसाल के तौर पर इसको 90 कर दो, इसको कर दो 54। हमने कहा सर यूके में 90 डेज पे रेजिडेंट बन गया लेकिन किसी कंट्री में 182 डेज तो नहीं है, लेकिन किसी कंट्री में 182 डेज तो सॉरी 183 डेज तो नहीं हो रहे, किसी और कंट्री में 183 डेज तो नहीं हो रहे, भले यूके में रेजिडेंट बन रहा है लेकिन किसी भी कंट्री में 183 डेज तो नहीं हो रहे। तो कोई ये कह सकता है कि सर भले यूके में रेजिडेंट हो गया है लेकिन किसी और कंट्री में 183 तो नहीं हो रहे, तो आप इसको पाकिस्तान में क्या कर दें, रेजिडेंट कर दें। दिस इज अ वीक व्यू।
ठीक है। तो एक स्ट्रॉन्ग व्यू यही है कि अगर तो किसी और कंट्री में रेजिडेंट हो गया है, पाकिस्तान में 183 नहीं है, तो फिर ये रेजिडेंट नहीं होगा, क्योंकि किसी और कंट्री में रेजिडेंट हो गया है, ठीक है। वो एक हार्श व्यू हो जाएगा कि भाई पाकिस्तान में तो वैसे ही नॉर्मल नॉर्मल क्राइटेरिया से रेजिडेंट नहीं है, दूसरी कंट्री में रेजिडेंट हो गया है और फिर भी आप उसको रेजिडेंशियल के दायरे के अंदर लेकर आ रहे हो, तो फिर वो ज्यादती वाली बात हो जाएगी, ठीक है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ। सबसे पहले हम देखेंगे कि पाकिस्तान में 183 और मोर डेज हो गए हैं या नहीं हो गए हैं, पहली चीज। अगर 183 डेज हो गए तो अब किस्सा खत्म, अब किस्सा खत्म। दूसरा क्राइटेरिया, हम ये देखेंगे कि क्या ये किसी और कंट्री में रेजिडेंट है या नहीं है। अगर किसी और कंट्री में रेजिडेंट है तो फिर हम उसको रेजिडेंट नहीं कर रहे होंगे, आइडियली नहीं करना चाहिए। मैं फिर से बता रहा हूं, इसमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, लेकिन आइडियली नहीं करना चाहिए, ठीक है। और फिर अगर किसी और कंट्री में रेजिडेंट भी नहीं है और किसी एक पर्टिकुलर कंट्री के अंदर 182 डेज भी 183 डेज नहीं है, अगर किसी एक पर्टिकुलर कंट्री में 183 डेज भी नहीं है, तो फिर हम क्या कर लेंगे इसको, फिर हम इसको कर लेंगे रेजिडेंट। मैं इसका एक चार्ट भी बना दूंगा, मैं इसका एक चार्ट आपको बनवा दूंगा ताकि आसानी हो जाए, इसको समराइज कर दूंगी, अभी हम कर लेते हैं समराइज। बोलो सर, यहां पे इसने नेगेटिव कंफर्मेशन दी है कि ड्यूरिंग द टैक्स ईयर हु इज नॉट अ रेजिडेंट टैक्सपेयर ऑफ एनी अदर कंट्री, तो ये कह रहा है कि अगर किसी कंट्री का टैक्सपेयर नहीं है तो रेजिडेंट नहीं है, मतलब रेजिडेंट टैक्सपेयर अगर किसी और कंट्री का नहीं है तो उसको हम बना लेंगे, लेकिन उसने ये नहीं किया, कहा कि अगर किसी और का है तो हम नहीं बनाएंगे, ऐसा नहीं, तो नहीं है तो बनाएंगे ना, तो जब है वो तो ऑटोमेटिक हो गया ना, नहीं है तो ये तो हो गया ना, रेजिडेंट हो गया। मैं वही कह रहा हूँ ना कि इसके अंदर एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, मैं तो आपसे कह रहा हूँ कि इसमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, लेकिन अगर किसी भी लॉ के अंदर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है ना, तो उसको टैक्स पेयर के बेनिफिट में इंटरप्रीट किया जाना चाहिए है, मैं ये कह रहा हूँ आपसे, ठीक है बात। क्योंकि देखो एक नई चीज है ना, नई, अभी एक और भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन बताऊंगा मैं आपको। देखो टैक्स के अंदर ना डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होंगे, फिर से बता रहा हूं मैं, टैक्स के अंदर लॉ है ना, लॉ में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होंगे, सही है। और डिफरेंस ऑफ ओपिनियन मुख्तलिफ ऑथर्स मुख्तलिफ इसको ले रहे होंगे, लेकिन जहां डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है वहां पर टैक्स पेयर के बेनिफिट में डिसीशन लिया जाता है कि टैक्स पेयर का बेनिफिट किस में, ठीक है, पहली बात हो गई। दूसरी बात मैंने आपको क्या बताई, दूसरी बात मैंने आपको ये बताई कि जब हमारे पास लेटेस्ट स्टडी टैक्स आ जाएगी, तो अगर इसकी कुछ एग्जांपल्स गिवन होंगी ना स्टडी टैक्स में, तो हम उसकी रोशनी में भी इसको असेस करेंगे। लेकिन मैं अभी आपको अपनी इंटरप्रिटेशन बता रहा हूँ कि इसकी इंटरप्रिटेशन क्या है, तो सबसे आ जाओ इसका एक चार्ट बना लेते हैं, चार्ट बनाएंगे ना तो हमें थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। नहीं, केस लॉ नहीं, अभी तो ये रिक्वायरमेंट पहली दफा आई है, आओ इसका एक छोटा सा चार्ट बनाते हैं पहले। देखो भाई, अभी आप लोग जो मुझसे सवाल पूछ रहे हो ना, तो भी टैक्स लग जाएगा, मैं आपकी सिर्फ स्टेटमेंट को करेक्ट कर रहा हूँ, अभी टैक्स लग जाएगा या नहीं लग जाएगा ये तो हमने पढ़ा ही नहीं है, मैं आपकी स्टेटमेंट को करेक्ट कर रहा हूँ। एक बच्चा मुझसे पूछ रहा है, सर अगर कोई टूरिज्म के लिए पाकिस्तान आया है और 183 डेज के लिए रुक गया है, क्या वो रेजिडेंट बन जाएगा, क्या वो रेजिडेंट बन जाएगा? आंसर इज यस, बन जाएगा। अच्छा भाई, ये मैंने आपको एक छोटा सा चार्ट यहाँ पे बना के दे दिया है, उस चार्ट के हिसाब से अभी हम देखेंगे। दिस इज अकॉर्डिंग टू मी, दिस इज द वैलिड इंटरप्रिटेशन ऑफ दिस अमेंडमेंट। फिजिकल प्रेजेंस इन पाकिस्तान फॉर 183 और मोर डेज, अगर 183 और मोर डेज हो गए तो क्या बन जाएगा, रेजिडेंट। अगर नहीं हुए तो हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे क्या किसी और कंट्री में रेजिडेंट है, रेजिडेंट इन एनी अदर कंट्री। अगर रेजिडेंट है किसी अदर कंट्री के अंदर, तो फिर पाकिस्तान पर्पस के लिए क्या हो जाएगा, ये नॉन रेजिडेंट हो जाएगा। अगर किसी और कंट्री में रेजिडेंट नहीं है तो हम क्या देखेंगे, 183 और मोर डेज हैं किसी कंट्री के अंदर। अगर 183 और मोर डेज हैं किसी कंट्री के अंदर,
तो हमने कहा अब क्या हो जाएगा, वो नॉन रेजिडेंट पाकिस्तान परपजेस के लिए। और अगर 183 और मोर डेज किसी कंट्री में नहीं है तो हम पाकिस्तान में क्या कर लेंगे उसको, रेजिडेंट। दिस इज माय इंटरप्रिटेशन। अब इस चार्ट के बाद कोई सवाल होना नहीं चाहिए। अब मैंने आपको ये कहा कि अब अगर स्टडी टेक्स्ट के अंदर कोई चीज इसके अगेंस्ट होती है या कुछ ए स्पेशल इंटरप्रिटेशन होती है तो फिर हम उसको डिस्कस कर रहे हैं। बोलो मेरे बच्चे। ऐसी पहली दफा हुआ है, ये आप लोगों के अमाल की वजह से हुआ है ये। अच्छा वैसे मैं आपको मजे की बात बताऊं, इंटरेस्टिंग बात बताऊं मैं आपको, जो चेंजेस नहीं, ऑफ कहां से भाई, 12:30 तक क्लास है, खबरदार जो किसी ने ऑफ करना। क्या बेटा? अच्छा बेटा, पता नहीं था मुझे, पता नहीं। मेरे हिसाब से 1:15 होनी चाहिए। मेरी क्लास कितने बजे तक है? 12:30। अगर ये 12:15, अगर ये 12 तक होती तो खैर नहीं थी एडमिन की। नहीं गलती हो गई एडमिन से। टाइम टेबल जो शेयर हुआ उसमें मेरी क्लास कितने बजे तक है? 12 तक है। देखो तुम लोगों के फटे में ना मुझे अपना व्हाट्सएप खोलना पड़ेगा। डाउट होता है तो जो रुक तो जाओ मेरे बच्चों, रुक तो जाओ। फेवर नहीं, जो मुबीन ने टाइम टेबल शेयर किया है उसमें क्या है मेरे बच्चे, ये बताओ। 12:30 लिखा हुआ है, अभी तुमने देखा, मुझे दिखाओ जरा, खोलो। सर ये वाला 12 लिखा है, सर ये भी उसी मंडे का थर्ड ऑक्टोबर का। डिलीट कर दिया यार, बैठे रहो ना तुम। डिलीट कर दिया ना मुबीन ने पुराना वाला। अच्छा नहीं नहीं मैं सिर्फ इसी कॉन्सेप्ट को सिर्फ थोड़ा सा जरा पकाऊंगा, पका के आगे बढ़ जाएंगे। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है और ये इतनी आसान बात नहीं है जितनी तुम्हें लग रही है। अच्छा ये जो रिवाइज अमेंडमेंट थी ना, ये तो मैंने उसका एक चार्ट बना दिया है जिससे आपको समझ आ गई बात, ठीक है। अगर इसके ऊपर कोई और इंटरप्रिटेशन होगी तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। लेकिन ये बात मैंने आपको समझा दी है। असल जो समझने समझाने की बात है ना, जो असल इसमें टेक्निकल चीज है वो क्या है, वो है इसमें डेज की काउंटिंग। वो असल है, असल चीज वो है। इसमें असल चीज क्या है? डेज की काउंटिंग। वो थोड़ी टेक्निकल है, क्योंकि सर अगर मुझे किसी के 183 डेज काउंट करने हैं तो मैं कैसे काउंट करूंगा। मिसाल के तौर पर इसमें प्रॉब्लम क्या फेस हो सकती है, इसमें बड़ी जबरदस्त प्रॉब्लम फेस हो सकती है। इसमें प्रॉब्लम ये फेस हो सकती है मेरी फ्लाइट है, मैं पाकिस्तान आ रहा हूं और पाकिस्तान में मेरी फ्लाइट लैंड कर रही है, पाकिस्तान में मेरी फ्लाइट लैंड कर रही है 12:15 और 12:15 जो डेट चल रही है वो मिसाल के तौर पर चल रही है 15 सितंबर। 15 मिनट के बाद दिन चेंज होने वाला है। तो अगर 15 सितंबर को मेरी फ्लाइट 12:15 पाकिस्तान में लैंड की है तो क्या वो दिन पाकिस्तान में काउंट होना चाहिए? इज अ क्वेश्चन मार्क। अभी हम देखेंगे केस नंबर टू। मेरी फ्लाइट है यूके की, मेरी यूके की फ्लाइट है और वो फ्लाइट उड़ेगी 12:30 12:30। 3 घंटे पहले घर से तैयारी व्यारी करके सामान लेके मैं एयरपोर्ट चली गया, मैं तो पहुंच गया हूँ अभी 10 बजे से, फ्लाइट उड़ने वाली है 3 घंटे बाद। तो सर मैं तो घर से निकल गया ना सामान लेके, मैं तो एयरपोर्ट पहुंच गया ना, तो कौन सा दिन पाकिस्तान में काउंट होगा और कौन सा दिन पाकिस्तान में काउंट नहीं होगा, दिस इज अ क्वेश्चन मार्क। क्या सर हम ये देखें कि जैसे ही आप जिस प्लेन में बैठे हैं, जैसे ही उसने उड़ान भरी, जैसे ही वो बादलों को उसने टच किया, वो टाइम नोट करें घड़ी के अंदर
इस तक इतने बजे तक तो सर पाकिस्तान की सरजमीन में पाकिस्तान की हदूद को टच किए हुए थे, जैसे ही प्लेन का टायर आखिरी वाला हवा में उड़ा अब तक, ये वाली डेट नोट करनी है। ऐसा होता है? ये होता कैसे? हाउ दिस प्रोसेस वर्क्स, दिस इज अ क्वेश्चन मार्क, दिस इज अ क्वेश्चन मार्क। ठीक है, इसको हमें देखना है और इसकी गाइडेंस के लिए हमारे पास है रूल 14। कौन सा रूल है? रूल 14। अच्छा, ये वाली बात मैंने भी आपको नहीं बताई है, पॉइंट नंबर डी। डी वाला पॉइंट मैंने आपको नहीं बताया है, तो अगर ये बताना मैं भूल जाऊं तो अगली क्लास में कोई बच्चा मुझे याद दिलाएगा तो मैं बताऊं। रूल 14, रूल फोर, क्या क्या बोला? किस पे? गवर्नमेंट एम्प्लॉय पे। मेरे बच्चे ही बात है तो जो कौन बताता है? ऐसा कुछ नहीं भाई, कह रहे हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय की सैलरी पे टैक्स नहीं होता। गवर्नमेंट एम्प्लॉय की जो सैलरी होती है ना, उसको जो सैलरी स्लिप मिलती है, सबसे ज्यादा प्रॉपर कैलकुलेशन उसी की सैलरी के ऊपर हुई होती है। आपने कभी देखा नहीं है मेरे बच्चे? सारी प्रॉपर कैलकुलेशन। लास्ट अटेम्प्ट की बात है, या लास्ट अटेम्प्ट की बात है, लास्ट से लास्ट अटेम्प्ट की बात है। एक स्टूडेंट था, उसके अब्बा रिटायर हुए थे गवर्नमेंट से, वो पूरा सैलरी का टॉपिक मैंने उसको समझा दिया, सुपर एनुएशन फंड और ये फंड और वो फंड। फिर वो मेरे पास अपने अब्बा की लेकर आया था पूरी डिटेल, बोला सर देखें ये डिडक्शन हुई है, ये सही हुई है, नहीं हुई है, ठीक हुई है, नहीं हुई है। मतलब इट वॉज सच अ डिटेल्ड कैलकुलेशन एंड डिडक्शन। और जो आप अगर किसी की कोई रिलेटिव हो और वो गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हो, तो आप उनको कहना कि आप जरा अपनी सैलरी स्लिप तो दिखाएं। देखो आगे से जो रिएक्शन होगा, जो नताइज होंगे, उसका जिम्मेदार मैं नहीं हूं, लेकिन आप उनको बोलो आप हमें अपनी नॉलेज पर्पजेस के लिए दिखा दें सिर्फ, तो आपको पता लगेगा। इट इज अ वेरी डिटेल्ड कैलकुलेशन, हर हर अलाउंस, टैक्स डिडक्शन, व्हाट नॉट। गवर्नमेंट ही उसको सैलरी दे रही है और गवर्नमेंट ही टैक्स काटेगी? क्यों नहीं काटेगी, बिल्कुल काटेगी यार। एक ऐसी बात करती तुमने यार, सैलरी डायरेक्ट कम करके? नहीं नहीं नहीं, ऐसे थोड़ी होता। अच्छा बेटा, रूल 14, ये रूल बेसिकली ऐसे लोगों के लिए है। ये रूल ऐसे, ये मेरे और आप जैसे लोगों के लिए नहीं है जो पूरे 365 दिन पाकिस्तान में ही होते हैं। ये रूल उन लोगों के लिए है, मिसाल के तौर पर जिनको, मिसाल के तौर पर डिनर करना है बुर्ज खलीफा में, मीटिंग है किसी की, तो अब सर पहुंचना है, सर रात के 11 बजे डिनर है बुर्ज खलीफा में एक डेलीगेशन के साथ, तो हमें वहाँ जाना है। अच्छा भाई, उसके बाद क्या प्लान है तुम्हारा? सर वो फिर अगले दिन आपको पता है वो यूके के अंदर एक मीटिंग है, वहाँ पे भी तो एक छोटा मोटा बिजनेस है मेरा, वहाँ पे भी सर दो चार छोटी मोटी उबर चल रही है किराए पे। फिर सर साउथ अफ्रीका का विजिट है, वहाँ पर सर बस छोटी मोटी एक डायमंड की माइन है छोटी मोटी, वहाँ से छोटा छोटा कारोबार हर जगह है। तो कोई थोड़े दिन एक कंट्री, थोड़े दिन दूसरे कंट्री, इधर से उधर जा रहा है, उधर से इधर जा रहा है। ठीक है भाई, तो उनके लिए ये कैलकुलेशन ज़्यादा रेलिवेंट हो जाती है जिनके फ्रीक्वेंट विजिट्स होते हैं टू एंड फ्रॉम पाकिस्तान। सो रूल टू काउंट डेज एन इंडिविजुअल इज प्रेजेंट इन पाकिस्तान बिकम्स वाइटल व्हेन अ पर्सन हैज फ्रीक्वेंट विजिट्स टू और फ्रॉम पाकिस्तान। रूल 14 ऑफ इनकम टैक्स, रूल 14 ऑफ इनकम टैक्स प्रिस्क्राइब्स द प्रोसीजर फॉर काउंटिंग ऑफ डेज। ये रूल 14 हमें हेल्प करेगा डेज की काउंटिंग में। आओ देखते हैं रूल क्या कहता है। रूल कहता है कि पार्ट ऑफ अ डे दैट एन इंडिविजुअल इज प्रेजेंट इन पाकिस्तान काउंट्स एज अ होल डे। किस्सा खत्म। क्या मतलब सर इसका? अगर आप किसी दिन में पार्ट ऑफ द डे भी पाकिस्तान में हैं तो वो काउंट होगा होल डे, वो काउंट होगा होल डे। फॉर एग्जाम्पल, इसका मतलब ये है कि अगर मेरी फ्लाइट पाकिस्तान लैंड कर गई है रात के 11:30 बजे, 15 सितंबर को रात के 11:30 बजे मैं पाकिस्तान की सरजमीन पर आ चुका हूं, तो क्या 15 सितंबर का दिन काउंट होगा? यस होगा। बात समझ रही? बिल्कुल काउंट होगा। और सर मेरी रात की फ्लाइट है 2 बजे की, रात की यूके की 2 बजे की फ्लाइट है, 2 बजे की फ्लाइट है, और सर यूके की रात की 2 बजे की फ्लाइट है, डेट है 15 अक्टूबर, क्योंकि रात के 12 बजे के बाद तो टाइम चेंज हो जाएगा, 15 अक्टूबर लग जाएगा, तो 15 अक्टूबर को रात 2 बजे मेरी फ्लाइट है, तो 15 अक्टूबर को रात 2 बजे
मैं कंट्री से निकल जाऊंगा, यानी कि 15 अक्टूबर के सिर्फ कितने घंटे मैं पाकिस्तान में होऊंगा, 2 घंटे, वो भी कहाँ बैठा हुआ होऊंगा, एयरपोर्ट पे बैठा होऊंगा। तो क्या वो दिन मेरे काउंटिंग में आएगा? यस आएगा। ये बात क्लियर हो गई। अब सर ये टाइमिंग कैसे नोट होगा? आप एयरपोर्ट पे बैठे हुए हैं, घर में बैठे हुए हैं, उसके लिए मैं आपको बता दूं कि प्रैक्टिकली क्या होता है, ये टाइम कैसे लिया जाता है। ये टाइम लिया जाता है आपके वीजा के ऊपर जो इमिग्रेशन डिपार्टमेंट का स्टैंप लगता है। जब इमिग्रेशन डिपार्टमेंट का स्टैंप लगता है डेट और टाइम वाला, तो बेसिकली दैट डेट एंड दैट टाइम इज कैलकुलेट इज टेकन फॉर रेफरेंस पर्पस। ठीक है, अब अगर मिसाल के तौर पर मेरी फ्लाइट है 2 बजे की या 3 बजे की मेरी फ्लाइट है, और मेरे पासपोर्ट के ऊपर, मेरे वीजा के ऊपर इमिग्रेशन डिपार्टमेंट का स्टैंप लगा है 1 बजे का, तो इसका मतलब कि अगली डेट आ गई उसके ऊपर, और जो डेट आ गई उसके ऊपर वो काउंटिंग में आ गई। बात समझ आ रही है? प्रैक्टिकली क्या होता है वो बता रहा हूं मैं, यानी कि जो मेरे वीजा के स्टैंप के ऊपर डेट छप गई, वो दिन कहां काउंट होगा? वो दिन कहां काउंट होगा? पाकिस्तान में काउंट होगा। क्या बात समझ आ गई? ये नहीं देखा जाएगा मैं घर से कब निकला, एयरपोर्ट पे कब दाखिल हुआ, मेरे प्लेन ने उड़ान कब भरी, ये सब चीजें नहीं देखी जाएंगी। क्या देखा जाएगा? स्टैंप, इमिग्रेशन डिपार्टमेंट का स्टैंप। ये प्रैक्टिकली बता रहा हूं, ये लॉ में लिखा हुआ है, लेकिन जब टैक्स का कमिश्नर मेरे एक रिलेटिव ही थे, वो एक 2015 या 16 के अंदर वो पूरा साल यहाँ थे ही नहीं, आए थे गए थे। अब जाहिर सी बात है घर यहाँ पे था, तो ईद बनाने के लिए आ गया कुछ, बट ही वॉज नॉन रेजिडेंट, और टैक्स वाले ने उसका ऑडिट खोल दिया था, सो वी हैड टू प्रूव टू दैट कमिश्नर कि भैया ये नॉन रेजिडेंट है। अब वो नॉन रेजिडेंट को प्रूफ कैसे करते हैं? नॉन रेजिडेंट को ऐसे ही प्रूफ करते हैं कि हमने उनसे अपने रिलेटिव से, फिर मैंने उनका पासपोर्ट मंगवाया, मैंने कहा कि आपके पासपोर्ट पे जो वीज़ा लगा हुआ है ना, और उस वीज़ा के ऊपर जो इमिग्रेशन स्टैंप लगे हुए हैं, कब आए कब गए वो दें आप, और अगर आपके 2 पासपोर्ट हैं तो दोनों दें, अगर आपके मल्टीपल विजिट्स थे तो। देन वी हैड टू शो दिस टू द कमिश्नर, और हमने उसको बोला भैया ये तो है ही नॉन रेजिडेंट, इसकी तो कोई इनकम टैक्स, इसकी नॉन रेजिडेंट है और इसकी कोई पाकिस्तान सोर्स इनकम ही नहीं है, तो उसके इसको रफा दफा करो। जी देखो मेरी बात सुनो, फिर वो वेटिंग पे रखते हैं इमिग्रेशन डिपार्टमेंट वाले भी, लेकिन अगर स्टैंप लग गया है तो वो फिर रिकॉर्ड पे तो वही चीज आती है, रिकॉर्ड पे फिर वही चीज आती है, वो चेंज नहीं होगा, फिर किसको पता, फिर कोई टैक्स वाला एयरपोर्ट के कैमरे थोड़ी देखेगा पगले, समझ रहे? जी बेटा, दूसरे कंट्री में क्या हो रहा है हमारा मैटर नहीं है, हमारा मैटर क्या है पाकिस्तान में कैसे होना है, तो दूसरी कंट्री का स्टेटस वो दूसरी कंट्री वाले जाने, हम ना जाने। ठीक हो गई बात? हर कंट्री का अपना अपना उसूल होगा, क्या उसूल है हमारी भला से, हमें अपनी कंट्री का सबसे पहले देखना है। यहाँ पर वो 183 के हिसाब से रेजिडेंट है नहीं है, उसके बाद फिर वो अलग कटेंगे। चले क्लियर है? आज इसको इधर तक ही रखते हैं, और इंशाल्लाह ताला इसको फिर वेडनेसडे को मजीद डिस्कस करते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग डिस्कशन आने वाली है इंशाल्लाह। वेडनेसडे को हम शायद शार्प 10 बजे शुरू कर दें, लेट आने की कोशिश मत करना, मैं लेट हो जाऊँ चलेगा, तुम लेट हो गए तो तुम्हारा कॉन्सेप्ट मिस हो जाएगा।